राहे मोहब्बत एपिसोड 17वां 17 एपिसोड संगत। सो संगत जो अज का अपना टॉपिक है, सब तो पहला आपां डेफिनेशन जां विस्थार आपां देखांगे कि संगत का मीनिंग की है, उसका लिटरल मीनिंग की है, सिखां दी परस्पेक्टिव तो उसका की मीनिंग है, तो फिर डेफिनेशन की है, संगत की हुंदी है, तो फिर संगत विच जाके अपन की करना चाहिदा है, व्हाट शुड वी डू इन संगत। फिर जड़े सब तो जरूरी ने संगत दे विच केड़े गुण ने जिहड़े अपन नूं देखने ते महसूस करने चाहिए ने, तो फिर संगत का असर द इफेक्ट्स ऑफ संगत, संगत का असर की हुंदा है, तो संगत करन दे नाल की प्राप्त हुंदा है, व्हाट द आउटकम ऑफ संगत। फिर आपां ए संगत नूं समझण वास्ते इन अ डिफरेंट परस्पेक्टिव वी गॉट फर्स्ट साखी ऑफ भाई अदली जी। भाई अदली जी की पहली साखी होवेगी जिदे विचों गुरमुख ते संगत इहदा की रिलेशन है जां इहदा की संबंध है। फिर भाई गुरदास जी की साखी आउंदी है, ते फिर नालों नाल ये भी आउंदा है, कई लोग आपां देखदे आं संगत विच आउंदे आं काफ़ी साल हो जाते हैं, उन्हां विच चेंजस नहीं आउंदियां, दे नेवर चेंज। See now, Sangat supposed to change you to be a better person. But some of them get worse. If not worse, they never change at all. So, kai eh je vi hage ne Sangat de vich. Chalo. Then we come to the Sakhi of Mula Khatri. Te fir conclusion. Hun sab to pehla jada hai, definition of Sangat ki hai. Sangat jadi hai, is a congregation. Is a Sangat, a gathering of people who sits for a common aim. जिन्हों का एम एक होवे वो कट्ठे होके उदी गल करते हैं, उन्होंने संगत कह दिए। तो संगत जिहड़ी है ये जिहड़ी है नॉर्मली जिहड़ी की हुंदी है, ये कई तरह की संगत हुंदी है। चलो आपां चार प्रकार की संगत की गल करिए। सब तो पहला हुंदी है संगत। संगत मीनस जिहदे मिलाप दे विच, जिहड़ी गैदरिंग दे विच ना कोई पाप हुंदा है ना कोई पुन्न हुंदा है, दैट मीनस यू डोंट डू नथिंग गुड बट as well as you don't do anything bad as well. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਟਸ ਜਸਟ ਸੰਗਤ, ਹਾਈ ਬਾਈ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਨਾ ਚੰਗਿਆਈ ਆ ਨਾ ਬੁਰਿਆਈ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਧ ਦਾ ਸਿੰਪਲ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਸਾਧ ਲਿਆ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਦੋਜ਼ ਹੂ ਹੈਵ ਕੌਂਕਰਡ ਦੇਅਰ ਮਾਈਂਡ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਹ ਗੁਰਸਿੱਖ, ਉਹ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਸੰਗਤ ਕਰਨੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਨ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਲਿਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਗੁਣ ਨੇ ਆਪਣੇ 'ਚ, ਕਿਹੜੇ ਔਗਨ ਨੇ। ਨਾ ਓਨਲੀ ਅ ਡਾਕਟਰ ਕੈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਯੋਰ ਡਿਜ਼ੀਜ਼, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹਨ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਹੀ ਸਮਝਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦ ਡਾਕਟਰ ਟਰਾਈ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦ ਰੂਟ ਆਫ ਦ ਪੇਨਸ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਫੀਲਿੰਗ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਧ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਵੀ ਬੰਦਾ ਦੁਖੀ ਕਿਉਂ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਿੰਤਨ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਿਕਰ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਇਹਦੇ ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੀ, ਸਮਵਨ ਹੈਸ ਚੈਲੰਜ ਹਿਸ ਈਗੋ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਇਹ ਦੁਖੀ ਹੈ। ਸੋ ਦੇ ਨੋ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇ ਹੈਵ ਕੌਂਕਰਡ ਦੇਅਰ ਮਾਈਂਡ। ਵੈਨ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕੌਂਕਰ ਯੋਰ ਮਾਈਂਡ, ਯੂ ਆਰ ਅਬਵ ਆਲ ਦਿਸ ਈਵਲ ਡਿਜ਼ਾਇਰਸ, ਦ ਈਗੋ, ਪ੍ਰਾਈਡ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਨਾਓ ਦ ਥਰਡ ਵਨ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਜਿਹਨੂੰ ਸੱਤ ਸੰਗਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੱਤ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਅਰਲੀਅਰ ਵਾਸ ਸਾਧ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸੱਤ। ਸੋ ਸੱਤ ਸੰਗਤ ਕੀ ਹੈ, ਸੱਤ ਮੀਨਸ ਸੱਤ ਸੰਗਤ ਉਹ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਤਮਾ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੋਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ, ਹੂ ਐਮ ਆਈ ਇਨ ਰਿਐਲਿਟੀ, ਹੂ ਐਮ ਆਈ ਇਨ ਦ ਟਰੂਥ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ, ਵਾਈ ਐਮ ਆਈ ਅਲਾਈਫ, ਵਾਈ ਦਸ ਦ ਬੋਡੀ ਐਕਸਪਾਇਰਸ, ਦ ਬੋਡੀ ਡਾਈਸ, ਐਂਡ ਵਾਈ ਆਲ ਦੀਸ ਥਿੰਗਸ ਹੈਪਨਿੰਗ ਅਰਾਊਂਡ ਮੀ, ਕਿਉਂ ਲੋਕ ਦੁਖੀ ਨੇ, ਕਈ ਲੋਕ ਸੁਖੀ ਨੇ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਤ, ਸੱਤ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਜੈ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈ ਸੰਗਤ ਬਣਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਬਣਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਬਣਾਈ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਹੋਵੇ, ਜੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੈ ਸਤ ਸੰਗਤ ਬਣਾਈ, ਉੱਥੇ ਹੈ ਸੰਗਤ ਜਿੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਵੈ ਦ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਆਫ ਦ ਟਰੂ ਗੁਰੂ ਇਜ਼ ਦੇਅਰ, ਓਨਲੀ ਦੈਨ ਦ ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿਲ ਬੀ ਫਾਰਮਡ, ਉੱਥੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਸਤ ਸੰਗਤ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੀਅਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ।
If I want to say that you have to walk in a dark, if you walk in dark, what will you ask me? Do you have a light? Guru light है, जो अपने मार्ग नु दिखाउंदा है, भी तू ए मार्ग ते चलाउणा, but not only the light ता सिर्फ तनु लाइटे कर दी है, पर गुरु ता थोड़ा हाथ फड़ के थोनू लेके जाता है, is even better than the light. So अगली संगत नु कहंदे आ कुसंगत. कुसंगत ओ है जिथे गप्पा शप्पा निंदिया चुगलियां कीतियां जांदियां ने, जिथे लोग कट्ठे होके बह के कहंदे ने आपां नशा पीना है, आपां सोहणी जी पार्टी बनाईए, बुढ़िया भी खुश हो जाणगियां ते आपां अपना सोहणा नशा पानी कर लांगे, यू नो थिंग्स लाइक दैट. ओ ब्रियंता बणाउंदे ने वी किस तरह पार्टियां करनियां ने, की रीजन घर विच दस के जाना है, वी वांट टू गो टू द नाइट क्लब, वी वांट टू गो टू द कैरोके, आपां उत्थे जाके ये कम करने ने, आपां रीजन की बना के दे के जाइए करे. सो यह जिया गल्लां जिहड़ियां करनियां हुंदियां ना, एक कुसंगत है वो बनाउंदे ने. लोग सीधी पंजाबी च कह देंदे नरकां नूं पौड़ियां लाउंदे ने, वो सीधा कहंदे वी भाई उधर नूं जाओ हुण तुसीं, यू नो. सो लाइक माइंड्स थिंग्स अलाइक, यही गल हुंदी है. वो कट्ठे हो जाते हैं, वह जे मंडीर जी कट्ठी होकर फिर जो गल्लां करते हैं, भी आपां ये कर लिए जी, वो कर लिए, पर सारियां गल्लां हुंदियां ने टेंडी कला वाली, पाप कमाउण वालियां. ओके, नाउ डेफिनेशन ऑफ संगत इन द परस्पेक्टिव ऑफ सिखी, उहदे विच की है, संगत जिहड़ी है सिर्फ बेनीफिशियल इको गल करके है जिथे गुरु है. वेयर द गुरु कम्स, वेयर द गुरुज एग्जिस्टेंस, वेयर द गुरु प्रेजेंस आद है, उत्थे संगत का आपां नूं फायदा है. इन सिखी परस्पेक्टिव दैट इज वॉल वी कॉल संगत. गल खत्म. वी डोंट टॉक अबाउट साह संगत कुसंगत कुसंगत. नो, संगत की है जिथे गुरु होवे इन द परस्पेक्टिव ऑफ सिखी. फिर दूजी गल आउंदी है, हुण तुसीं कहोगे मैं गुरु का संग किवें करा, गुरु की संगत किवें करा. फिजिकली श्री गुरु ग्रंथ साहिब इज आवर गुरु, इज द बॉडीली गुरु, इज द गुरु इन इस फॉर्म, इज द प्रगट गुरां की दे. दैट मीन्स प्रगट गुरां की दे, सिंपल मीनिंग इज अ लाइफ, दैट्स द बॉडी ऑफ द गुरु. सो यू सर्व हिम. सी, नॉट एवरी बॉडी कैन स्टडी ज्ञान, नॉट एवरी बॉडी कैन बी एनलाइटन, पर तुसीं इस सारिया चीजा पासे करके ना, यू कैन सिंपली गो टू श्री गुरु ग्रंथ साहब जी एंड डू हिज सेवा. रुमालिया की सेवा कर लो, चौर की सेवा कर लो, धूप की सेवा कर लो, महाराज नू जाके फैन कर दो, जो मर्जी कर लो, इवन दैट विल लिबरेट यू. इट्स सिंपल एज दैट. सी हां, द कंप्लीट फेथ या रिलीजन दुनिया दया केड़िया होंदिया ने, इट विल लिबरेट यू इन वट एवर वे यू आर. दैट्स द पॉइंट. जो आप ये गल कहने, दैट मीनस थोड़े को मीनस है नहीं कुछ स्टडी करन दे, थोड़े को मीनस है नहीं सी गुरमुखी पढ़न दे, इस ओके है नहीं ना, पर थोनू गुरु दा प्यार ता हैगा ना. द लिटल यू नो अबाउट द गुरु, यू फॉलो हिम, वट एवर ही सेज यू फॉलो एंड यू सर्व हिम. सो दैट्स द फर्स्ट वे, फिजिकल गुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब. एंड डोंट गेट यू नो कन्फ्यूज वैन पीपल से शब्द गुरु. शब्द इज नॉट गुरु, श्री गुरु ग्रंथ साहिब इज द गुरु. शब्द इज द गुरुज वर्ड. जो आप कहते ना गुरु, गुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी, शब्द आ हिस वर्ड्स, आ हिस सर्मन्स, उन्हों आप गुरबाणी कहने हैं, पर उस तो पहला श्री गुरु ग्रंथ साहिब आते हैं. द वर्ड दैट गुरु नानक स्पोक केम आफ्टर गुरु नानक मैनीफेस्टेड इन टू द वर्ल्ड, यू नो द वर्ड्स केम आफ्टर वर्ड्स. पहला गुरु आता है, श्री गुरु ग्रंथ साहिब अपना गुरु है, डोंट नेवर फॉरगेट दैट. ਲੋਕੀ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਨੇ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ, ਦੈਨ ਵਾਈ ਪੀਪਲ ਵਿਲ ਕੁਐਸਚਨ, ਦੈਨ ਵਾਈ ਡੂ ਯੂ ਨੀਡ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਆਈ ਕੈਨ ਹੈਵ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਇਨ ਮਾਈ ਆਈਪੈਡ, ਆਈ ਕੈਨ ਹੈਵ ਇਟ ਇਨ ਮਾਈ ਫੋਨ, ਆਈ ਕੈਨ ਮੈਮੋਰਾਈਜ਼ ਇਟ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਗੁਰੂ ਇਜ਼ ਔਨ ਮਾਈ ਟੰਗ, ਕੈਨ ਯੂ ਡੂ ਦੈਟ? ਨਹੀਂ ਨਾ, ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਇਜ਼ ਅ ਗੁਰੂ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਡਿਸਾਈਡਡ ਬਾਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਹਿਮਸੈਲਫ. ਆਈ ਐਮ ਨੋਟ ਡਿਸਾਈਡਿੰਗ ਇਟ, ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਡਿਸਾਈਡਿੰਗ ਇਟ, ਡਿਸਾਈਡਡ ਬਾਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਹਿਮਸੈਲਫ. ਓਕੇ, ਸੋ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਕੋਈ ਟੋਪਿਕ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅਰਥ ਕਰੋ, ਯੂ ਆਰ ਡਿਸਕਸਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦ ਗੁਰੂਜ਼ ਜੀਵਨ, ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਬੀ ਕੋਨੈਕਟਡ ਟੂ ਦ ਗੁਰੂ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਗੁਰੂ ਇਜ਼ ਔਨ ਯੋਰ ਸਪੀਚ, ਇਟਸ ਆਲਸੋ ਅ ਸੰਗਤ, ਯੂ ਗੈਟ ਟੂਗੈਦਰ, ਯੂ ਟੋਕ ਅਬਾਊਟ ਦ ਗੁਰੂ. ਅਤੇ ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਵਿਦ ਇਨ ਦ ਮਾਇੰਡ ਯੂ ਹੈਵ ਥੋਟਸ ਆਫ ਦ ਗੁਰੂ ਐਟ ਆਲ ਟਾਈਮਸ, ਵੀ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਹ ਪਾਠ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਰੂੰਗਾ, ਔਰ ਨਥਿੰਗ ਐਲਸ ਮੀਨਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ. ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਦੈਟਸ ਇਟ. ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ, ਯੂ ਆਰ ਕਲੋਜ਼ ਟੂ ਯੋਰ ਗੁਰੂ, ਯੂ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਦ ਸੰਗਤ ਆਫ ਦ ਗੁਰੂ. ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਸਾਖੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣੀਆਂ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਉੱਠ ਜਾਵੇ ਗੁਰੂ 'ਤੇ,
जिवें खोर ने जरा प्यार किया गुरु नाल उहदियां साखियां पढ़ के उहदी स्टोरी पढ़ के यू गैट मोटीवेटेड यू लव योर गुरु दैट इज ऑलसो द संगत सी संगत कैन मीनस लॉट ऑफ थिंग्स यू आर रीडिंग अ हिस्ट्री बुक ऑफ गुरु महाराज तुम गुरप्रताप सूरज पढ़ रहे हो तुम महिमा प्रकाश पढ़ रहे हो तुम जो मर्जी पढ़ो जरा गुरु की गल थानू दसदा है ओके सो दैट्स ऑल ओके फिर देखो सत संगत कैसी जानी है जिथे एको नाम वखाणी है सत संगत की है जिथे एको नाम की ही डिस्क्राइब किया जाता एक नाम ओनली वन नेम इज डिस्क्राइब्ड हुण देखो सारा श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सच्चे पातशाह उपदेश दिंदे ने आपां नूं ना महाराज ने किन्ने तरह अपने मन नूं समझाउणा कीता है भी तू एक सोचना ये तेरा गलत है ये तू इस तरह सोचना है तू अपनी वृत्ति इत्थों तक लैके आनी है दिस शुड बी योर अंडरस्टैंडिंग दिस शुड बी योर श्रद्धा योर प्यार हाउ यू आर गोइंग टू ग्रो इन योर स्पिरिचुअल लाइफ सो ये गल्लां जिहड़ियां सत्संगत विच हुंदियां ने अखीरकार उत्थे इक्को गल आउंदी है नाम नाम नाल जुड़ना पर नाम गुरु तो बगैर इज मीनिंगलैस ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਕਹਿ ਦਿਓ ਆਈ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਟੂ ਫੋਲੋ ਦ ਗੁਰੂ ਵਟ ਐਵਰ ਦ ਗੁਰੂ ਸੇ ਨੋ ਲਾ ਜਸਟ ਟੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਆਮ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਕਹਿ ਨਾ ਡਜ਼ਨਟ ਵਰਕ ਡਜ਼ਨਟ ਵਰਕ ਇਟਸ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਟੈਲਿੰਗ ਅ ਪੈਰਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਨੇਮ ਯੂ ਕੀਪ ਔਨ ਰਿਸਾਈਟਿੰਗ ਇਟ ਇਟ ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਤੋਤਾ ਰਟਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਹੀ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਹਿ ਇਟ ਡਜ਼ਨ ਨੋਟ ਵਰਕ ਗੁਰੂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਨਾ ਜੋ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਮ ਕਰਕੇ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੋ ਵਟ ਇਸ ਕੀਰਤਨ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਆ ਕੀਰਤਨ ਕਿਰਤ ਕਰਨੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਪ੍ਰੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਸੋ ਪ੍ਰੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਸਾ ਸੰਗਤ ਹਰ ਕੀਰਤਨ ਗਾਈ ਹੈ ਸੁਖਣੇ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪੰਕਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾ ਸੰਗਤ ਕੈਸੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੀਰਤਨ ਗਾਈ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਪ੍ਰੇਸ਼ ਨੂੰ ਗਾਇਆ ਜਾਵੇ ਯੂ ਸਿੰਗ ਦ ਪ੍ਰੇਸਿਸ ਆਫ ਲਾਰਡ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਫਿਰ ਕਥਾ ਨਾ ਵਟ ਇਸ ਕਥਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਥਾ ਸੰਤ ਸੰਗ ਸਨੂਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਥਾ ਕੀ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਕਥਾ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਦ ਮੀਨਿੰਗਸ ਆਫ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦ ਮੀਨਿੰਗਸ ਆਫ ਦ ਇਤਿਹਾਸ ਦ ਜੀਵਨ ਆਫ ਦ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਝਰ ਹੈ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਦੁਸ਼ਟਾਈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਕਾ ਸਾਰੇ ਲੱਥ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਕੀ ਕਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮੀਤ ਸੁਣਾਈਆਂ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਮਿੱਤਰ ਆ ਕੇ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਥਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਿੱਤਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਉਹਨੇ ਉਹ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੋੜਨਾ ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਉਹੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਥਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਥਾ ਜਥਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰਥਾ ਓਕੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਫੁੱਟਨੋਟ 'ਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਥਾ ਕਥਾ ਮੀਨਸ ਜੈਸੀ ਗੁਰ ਕਥਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਿਦਆਊਟ ਐਨੀ ਸੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਸੈਂਸਰਸ਼ਿਪ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਥਾ ਜਥਾ ਮੀਨਸ ਯੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਆਡੀਅੰਸ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਓਫੈਂਡ ਨਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਸੋ ਆਈ ਜਸਟ ਟਰਾਈ ਟੂ ਚੇਂਜ ਦਿਸ ਆਈ ਡੋਂਟ ਸਪੀਕ ਦਿਸ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਇਟ ਇਨ ਦਿਸ ਵੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਥਾ ਤੀਜੀ ਆ ਪ੍ਰਥਾ ਵੈਨ ਯੂ ਆਰ ਲਿਮਿਟਡ ਬਾਏ ਦ ਪੀਪਲ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਦ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਾ ਮੈਂਟਲੀ ਹੋ ਭਾਈ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਸੇਸ਼ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰਥਾ ਰਹੀ ਓਕੇ ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਵੀ ਕਾਲ ਇਟ ਜਥਾ ਕਥਾ ਜਥਾ ਐਂਡ ਪ੍ਰਥਾ ਓਕੇ ਨਾ ਵਾਈ ਕਥਾ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਯੂ ਸੀ ਨਾਓ ਦ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਕੀਰਤਨ ਕਥਾ ਓਕੇ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮੀਂਹ ਪੈਂਦਾ ਓਕੇ ਵੈਰੀ ਹੈਵੀ ਰੇਨ ਵੈਰੀ ਹੈਵੀ ਡਾਊਨਫੋਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਖਾਲੇ ਕਚਰੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਡਰਟ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਰੇ ਰੋੜ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਹੈਵੀ ਰੇਨ ਕਮਸ ਇਟ ਫਲੋਸ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਵਿਥ ਹਿਮ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਇਫੈਕਟ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਨਾ ਵੈਨ ਐਵਰ ਯੂ ਹੀਅਰ ਕੀਰਤਨ ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਉਹ ਮਾਇੰਡ ਇਜ਼ ਸੂਦਿੰਗ ਅਰੜੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਾ ਦਈਏ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ ਠੰਡ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਲੱਗਦਾ ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕਚਰਾ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਬਟ ਦ ਇਫੈਕਟ ਇਜ ਫੋਰ ਅ ਲਿਟਲ ਵਾਈਲ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੀਂਹ ਪੈਂਦਾ ਖਾਲੇ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੀਂਹ ਹਟ ਗਿਆ ਦ ਡਰਟ ਵਾਸ ਸਟਾਰਟ ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਅਗੇਨ ਉਹ ਆ ਇੰਸਟੈਂਟ ਇਫੈਕਟ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਵਾ ਕਥਾ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਡ੍ਰਿਜ਼ਲਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਝੜੀ ਲੱਗੀ ਰਵੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਟ ਰਿਮੈਂਬਰ ਈਚ ਡਰੋਪ ਦੈਟ ਕਮਸ ਟੂ ਦ ਅਰਥ ਗੈਟਸ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਇਨ ਟੂ ਦ ਸੋਇਲ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਥਾ ਕਥਾ ਕੈਨ ਲੁੱਕ ਅ ਬਿਟ ਬੋਰਿੰਗ ਕਥਾ ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਡਿਫੀਕਲਟ ਟੂ ਹੀਅਰ ਬਹੁਤ ਔਖੀ ਆ ਸੁਣਨੀ ਯਾ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਡ੍ਰਿਜ਼ਲਿੰਗ ਬਟ ਯੂ ਮਸਟ ਰਿਮੈਂਬਰ ਈਚ ਡਰੋਪ ਦੈਟ ਡਰੋਪ ਇਟ ਗੈਟਸ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਇਨ ਟੂ ਦ ਸੋਇਲ ਉਹ ਧਰਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ
कथा हैज दैट इफेक्ट दैट ईच वर्ड गोज इन टू योर माइंड बिकॉज इट स्पोकन इन योर लैंग्वेज द लैंग्वेज दैट यू अंडरस्टैंड इन द कल्चर दैट यू लिव इन ताई महाराज ने कहा ना गुरबाणी ए है कथा ओदी तरह तरह की हो सकती है यू नो वाई बिकॉज डिफरेंट पीपल डिफरेंट लैंग्वेज डिफरेंट कल्चर्स दे थिंक डिफरेंटली दे लिव डिफरेंटली बट द कथा द प्रचार ऑफ द गुरु इज द सेम फॉर एवरीबॉडी यू नो लाइक ए हाउ यू प्रोनाउंस ए कोई होर तरह प्रोनाउंस करो कोई होर तरह प्रोनाउंस करो पर गुरबाणी इज फॉर एवरीबॉडी सी दिस इज हाउ कथा हेल्प्स यू ओके तो अगे आ गया सेवा हुण सेवा करनी है ना आप हत्थां नूं लै लिए हत्थां नाल सेवा करनी है हुण इत्थे भाई गुरदास जी ने बड़ा सोहना लिखिया है हांजी छेवीं वार दे विच कहिंदे गुरमुख हथ सकथ हन कहिंदे ये जिहड़े हथ ने सकथ ने ये सफल ने इस फ्रूटफुल द हैंड्स आर फ्रूटफुल साध संगत गुर कार कमावै जिहड़े गुरु दी जाके कार कमाउंदे ने सेवा करदे ने जिहड़े हाथां नाल तुसीं जाके पानी वरताओ लंगर दे विच तुसीं लंगर तैयार करो झाड़ू मारो पोचा फेरो ओह तुहाडे हथ सफल That means the hands has served others, has served for a better and a jada han something for the better. Your hands has helped somebody to develop his life. Your hands has jada han served to jada han with someone's hunger, thirst. To oh, sare tere hath ne kam kita. So it's good. Jime Guru Gobind Singh Maharaj kol ek din Maharaj ji baithe, Maharaj Guru Gobind Singh Anandpur Sahib ch baithe sige. Maharaj ji ask Sikh. ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਮਹਾਰਾਜ ਵਾਸਤੇ ਸੀ ਹਿਸੇ ਉਹਨੂੰ ਡਰਿੰਕ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਲੈਣਾ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸੁਣ ਲਿਆ ਬੱਚੇ ਨੇ ਹੱਥ ਮਹਾਰਾਜ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਸੀ 7-8 years ਉਲਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਭੱਜਿਆ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੱਥ ਹੁੱਥ ਧੋ ਕੇ ਛੁਆਰ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨੇ ਪੀਣਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਫੜਾਇਆ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਫੜਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਵੈਨ ਹੀ ਔਫਰਡ ਦ ਗਾਗਰ ਟੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਚੱਕੀ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਹੈ ਨਾ ਟੱਚ ਸ਼ੈਨ ਇਹਨਾਂ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜਦੋਂ ਹੈਨ ਟੱਚ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸੌਫਟ ਸੀਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਲੈ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਮਲ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਯੋਰ ਹੈਂਡਸ ਆਰ ਵੈਰੀ ਸੌਫਟ ਬਿਕੋਜ ਹੈਂਡਸ ਵਿਲ ਗੈਟ ਹਾਰਡ ਇਫ ਯੂ ਵਰਕ ਹਾਰਡ ਰਾਈਟ ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਬੜੇ ਨਰਮ ਜਿਹੇ ਆ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਹੁਤ ਧਨੀ ਹੈ ਵੀ ਆਰ ਵੈਲ ਟੂ ਡੂ ਅੰਟਿਲ ਟੂਡੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਸਰਵਿਸ ਆਈ ਡਿਡ ਵਿਦ ਮਾਈ ਹੈਂਡਸ ਆਈ ਬ੍ਰੋਟ ਵਾਟਰ ਫੋਰ ਯੂ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ Everything is done for me. Maharaj ne pani dolta. Maharaj ne pani ne pita. Kende, I don't want water from those hands who have not served anybody. Dolta Maharaj ne, par kende nahi pita. Fir oh jehda ladka si na, ohde shatt vaji bichare de. Ohne fir seva kiti. Seva ohne bahut saal karke na, fir kide Maharaj ne pani utho mangiya. Kende, hun tu pani leke aa. Hun tera pani pinde. See, this is how it is. You know, so serving with your hands are very important. ਹੈ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹੈਡ ਬੀਨ ਵੈਰੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਨਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਆਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਭੇਟਾਂ ਲੋਕਲ ਏਰੀਆ ਦੀ ਭੇਟਾਂ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਆਇਆ ਵਿਚਾਰਾ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਆ ਗਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਕਾਲ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ ਆਈ ਸਰਵ ਵਿਦ ਦੈਟ ਮਨੀ ਆਈ ਸਰਵ ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜੱਫੀ ਪਾ ਲਈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੂੰ ਤਾਂ ਸਿੱਧੇ ਸਾਡੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰਾਤੇ ਯੂ ਹੈਵ ਡਨ ਲਾਈਕ ਨੋ ਸਟ੍ਰੇਟ ਅਵੇ ਯੂ ਹੈਵ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦੈਟ ਮਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਾਊ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਹੈਨਾ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਗੁਰੂ ਕੀ ਗੋਲਕ ਗਰੀਬ ਦਾ ਮੂੰਹ ਇਜ਼ ਗੁਰੂ ਕੀ ਗੋਲਕ ਨੋ ਯੂ ਪੁੱਟ ਯੂ ਫਿਟ ਸਮਨ ਪੂਅਰ ਯੂ ਆਰ ਪੁਟਿੰਗ ਦੈਟ ਮਨੀ ਇਨ ਟੂ ਦਾ ਗੁਰੂਜ਼ ਗੋਲਕ ਦੈਟ ਹੈਨਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਸੋ ਹੁਣ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਨਿੰਗ ਦਾ ਗੁਰੂ ਫੈਨਿੰਗ ਦਾ ਸੰਗਤ ਹੁਣ ਫੈਨਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੱਖੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਫੈਨ ਫੜ ਕੇ ਖੜ ਗਿਆ ਲੋਕ ਤੂੰ ਪਾਗਲ ਆ ਰਾਈਟ ਓਕੇ ਦੇ ਆਰ ਟੂ ਵੇਸ ਆਫ ਥਿੰਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ ਓਕੇ ਨਾਓ ਸੇਵਾ ਹੈਜ਼ ਬਿਕਮ ਵੈਰੀ ਈਜ਼ੀ ਨਾਓ ਦਿਸ ਯੂ ਕੈਨ ਡੋਨੇਟ ਅ ਫੈਨ ਯੂ ਕੈਨ ਡੋਨੇਟ ਐਨ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਫੋਰ ਦਾ ਸੰਗਤ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਯੂ ਪੇ ਦਾ ਬਿਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਦੈਟ ਹੈਜ਼ ਬਿਕਮ ਕੈਨ ਈਜ਼ੀ ਬਟ ਇਫ ਯੂਰ ਸ਼ਰਧਾ ਇਜ਼ ਸੱਚ ਯੂ ਕੈਨ ਸਟਿਲ ਹੋਲਡ ਅ ਫੈਨ ਐਂਡ ਫੈਨ Because that's your seva, right? You want to do it, you do it. Whether the fans are there, the icons are there, it doesn't matter. Okay, fair. Washing the feet of the sangat. Tusi sangat de pair dhone ne, hathan de naal. Whoever walks towards the guru, you wash their feet.
फिर संगत नूं पानी वरतौना, फिर वह पानी जिहड़ा संगत दे पैर ते उत्ते होए, यू ड्रिंक इट, यू नो हाउ मच बरकत इज दैट। द वर्ल्ड मे से द पानी इज डर्टी, द पानी हैज द डर्ट, पीपल वॉक ऑन वेरी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस, वह आके पैर धो के चले जाते, तुम वो पानी पियो, कैन यू डू इट नो यू टेल, यू गो हरिमंदर साहब वॉकिंग इन दैट्स अ वॉटर पॉन्डिंग देयर राइट, पीपल वॉश देयर फीट, कैन यू ड्रिंक दैट वॉटर, यू शुड ड्रिंक, ट्राई एंसी वन डे, क्योंकि वह चरण धूड़ है। महाराज कहते जेड़ा भी चल के आवे गुरु वाल उसके कदमों धो के वह पानी पियो, एंड आई कैन गरंटी यू जे थोड़े कोई डिजीज है ना सारी ठीक हो जाती है, इन्नी बरकत है पानी दे विच। ओके सो कहते दूजी आर राइटिंग गुरबाणी, दोस देश प्रिंटिंग नहीं होंगी सी, सो पीपल यूज टू राइट वन टू शब्द, दे यूज टू डिस्ट्रीब्यूट अंटिल द लैवल दैट यू नो दे आर अलॉट ऑफ जन्म साखी ऑफ गुरु नानक देव जी हैंड रिटन, दे आर मैनी मैनी इन द वर्ल्ड, यू नो दोस देश प्रिंटिंग वॉज नॉट दैट, जो कोई इतिहास किसी ने पढ़ना हो दे डोंट हैव बुक्स, यू नो कैन यू इमेजिन दोस देश 1700, 1600, 1500, people don't have even one book in their house. Kyun? Any. How do you get the book? You have to go to the guru or go to a gursikh who has a book. You go and copy, you know, duplicate. Write and bring back. Even the Raja, they have calligraphers in their darbar to write, copy. And they keep those books in their libraries. And if one village, one gursikh has Janam Sakhi with him, people will go in matha take to his house every day. Vede ghar ch janam sakhi pai. You know, those days Sikhs used to know like 2-3 sakhiyan of the guru, that's it. Unna ne yaad kitiyan hundiyan sigiyan, and that's what they've been contemplating, they apne bachyan nu ohi sikhaunde rahe. Now, Baldev Singh Leo ne mainu dassiya, he went to Peshawar. Peshawar, there are still Sikh community which has really blend into the local community, but they kept their kesh and daadi and pag as it is. You know, based on what? They don't know how to read Gurbani, you know, some of them. They don't know Gurmukhi. Pushto. They speak Pushto, they write Pushto and all that. The Persian language of Pardene, Unakol Heni Kushvi. But their Sikhi is only based on few Sakhis. 2-3 Sakhis they remember, right from their great-great-grandfathers, that 3 Sakhis has been passed over to them. That's why they are in Sikh, Sikh's room. Just because of the 3-4 Sakhiyans. That's how the olden Sikhs used to do. You see, the little they know, but their love and their confidence keeps them up. That's it. We know a lot, but yet we question. Theek hai? So can they a writing? Write and give somebody. Okay? They wear apne hathanal, waja, jodi, shane, in kirtan, bujaune. Okay? So fair, fold, jala han, dekho. Fold their hands. Hun eh ki hai? Kise da hath fad lena, kise nu ah hatha vich leke odi madad karni, te kende fer matha tekna. When you matha take right, you put your 2 hands down like that. You don't do it this way. This is wrong. Whenever you matha take, your hands must be like that. You know why like that? Because the 2 hands you are touching the 2 feet of the guru. That's why we keep hands like that. We don't keep hands like that. ओके सो आए रख के मत्था टेकना ते फिर गुरसिखा नू गलवखड़ी पाउणा जफ्फी पाउणी गुरसिखा नू फिर गुरसिखा नू जिहड़े हन अपने दसां नूहां दी किरत विचों जो ऑनेस्ट जिहड़ी अर्निंग आ उहदे चों 10% कट के देना गुरसिखा दी मदद करनी एंड दे के उहदा धन्नवाद करना गुरसिखा चंगा होया तू लै लिया इह नहीं कहना मेरा नाम लिख ली हुण मैं दान दित्ता थैंक यू फॉर एक्सैप्टिंग थैंक यू यही कहना फिर टचिंग गुरु साहिब एस वी हैव सेड विद योर 2 फीट और यू गो एंड डू श्री गुरु ग्रंथ साहब की सेवा कर लो रुमालिया की सेवा कर लो महाराज के सुख आसन की सेवा कर लो प्रकाश की सेवा कर लो महाराज के जिन्हे हैं अंगा साफ कर लो यू टच ओके दैन देखो हैंड्स नो एक हदायत है वट यू शुड नॉट डू विद योर हैंड्स प्राया तन दिस 2 थिंग्स यू नैवर टच अ जो है दूजे की बॉडी नूं हथ ला लेना ईवल तौस दे नाल लस्त दे नाल ओ नहीं करना ते दूसरा किसी दे धन वाल नहीं अपना हथ लाना किसी दे वैल्थ नूं नहीं हथ पाउणा दिस 2 थिंग्स यू शुड नैवर डू चलो जी हुण देखो
भाई गुरदास जी इस छेवीं पौड़ी विच की कहिंदे आ, गुरमुख हथ सकत हन सा संगत गुर कार कमावै। गुरु दी कार नू कमाउंदे ने, कहिंदे उस हथ सफल ने, पानी पखा पीना पैर धोए चरणा मृत पावै। एस वी डिस्कस राइट, चरणा मृत पीना, संगतां दे पैर धोते दा पानी पीना। फिर गुरबाणी लिख पोथियां, ताल मृदंग रबाब वजावै। ये सारे इंस्ट्रूमेंट ने कीर्तन दे, अपने हत्थां नाल इन्हां नू वजाउणा ते गुरबाणी नू अपने हत्थां नाल निकलना। नाउ दिस हाउ टू डू, विल यू गोइंग राइट टू समबडी शब्द, यू आर नॉट गोइंग टू डू इट राइट। गुरबाणी लिख के दोगे किसी नू, हुण तुसीं की करोगे, टाइप करके प्रिंट करके गुटके बना के दो लोगों, वो ऐप बना के फ्री ऐप दो। सो थिंग्स आर डिफरेंट बट इज द सेम पर्पस। ओके, फिर नमस्कार डंडौत कर, नमस्कार करनी। डंडौत मीन्स डंड औत, डंडा। लाई डाउन ऑन द फ्लोर लाइक अ डंडा, जैसे देखो डंडौत, डंडौत की है, डंडे मंगो लम्मा पै जाना, सारा बॉडी थले आए उमें मत्था टेकना। ओके, नमस्कार जिवें आपां करदे आं मत्था ला देना महाराज दे चरणां नूं, डंडौत करनी। कर गुर भाई गल मिल गल लावे, देखो सिर्फ गुरु नूं नहीं गुरसिखां नूं भी डंडौत करनी, जिहड़े गुरु की कमाई करन वाले ने, जिहड़े गुरु के रस्ते ते चलन वाले ने। मिल गल लावे, कहन लगे अपने छोटियां नूं अपने गल दे नाल लाउण, उहनां नूं प्यार करना। ओके, सो फिर देखो किरत विरत कर धर्म दी, नाउ देयर आर टू वर्ड्स हियर, किरत एंड विरत। किरत मीन्स योर अर्निंग्स, विरत मीन्स हाउ डू यू, जिहड़ा थोड़ा वर्तावा जिहड़ा है ना वह किस तरह का है थोड़ी कम्यूनिटी दे विच, तुसीं किस तरह थोड़ा लाइवलीहुड है, थोड़ा कम्यूनीकेशन किवें आ ऑन योर सराउंडिंग, उहनूं विरत कहिंदे आ। किरत विरत कर धर्म दी, धर्म की किरत ते विरत करनी आ। हथों देके भला मनावै, हथों देके ना तुहानूं चाहिदा वाह ये गुरसिख ने लै लिया, ठीक है वैरी गुड, मेरा पैसा ना सफल हो गया। इसी नाउ डेज एवन जरा हाँ जै या कोई डोनेशन दंदा है ना मेरे हाथ च फड़ा दे ना, द आई गेट वरीड, यू नो व्हाई, समवन हैज गिवन यू द मनी, नाउ यू हैव टू मेक श्योर दैट दिस मनी ओदे सफल हो जाए। अ रेस्पॉन्सिबिलिटी कम टू योर शोल्डर, यू नो यू नेवर वांट दिस मनी टू बी वेस्टेड, यू नो सी दैट रेस्पॉन्सिबिलिटी द सिख हैज गिवन टू यू ऑन द गुरुज नेम, ही हैज गिवन टू द गुरु। नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज यू वांट टू डू द एग्जैक्ट थिंग दैट द गुरु वुड हैव डन विद दैट मनी। See how big responsibility is that? Time look and then deke palamanawa. Deke o palamanondene. Why? Because it's easy for the person who's giving. He just have to give, that's it. O the responsibility mood ke baad jitne paisa gaya o the responsibility ban gayi. Now, his headache now. If he do something wrong with that money, he's going to be vanished. It's like holding fire in your hand. Okay? You don't do anything with it, it burns your hand. You throw it somewhere, it can burn something else. So, बहुत औखे आ ये चीज़ों संभालना बड़ा औखा हो गया। चलो पारस परस अपरस होए, कहन लगे पारस, पारस मीन्स द पारस दैट चेंज एट मटीरियल्स इन टू गोल्ड। सो पारस परस, पारस कौन है, गुरु, गुरु नू टच करके सिख जड़ा है वह भी जरा पारस बन गया। नाउ पारस नेवर क्रिएट अनदर पारस, बट गुरु क्रिएट अनदर गुरु, इज डिफरेंट। जैसी पारस नालों भी एक लैवल ज्यादा है। फिर अब परस होए, उन्होंने काम क्रोध लोभ मोह का नेवर टच, हम परस मीन्स टच, उन्होंने टच भी नहीं करते, ये ईवल डिजायर्स होए सारा नेड़े नहीं लगते। फिर कहते पर तन हाथ ना लावे, दूजे के शरीर को हाथ नहीं लाते, जमीन लस्ट सैक्सुअल तो वो बचे रहते हैं, वो पराई दे बिल्कुल नहीं देखते दे। फिर तन वो किसी के पैसों भी नहीं हाथ लाते। फिर अगे गुरसिख, गुरसिख पूज के गुरसिख गुरसिखा की पूजा करते ने, पाए भगत पै भाणा पावे, पाए भगत प्रेमा भगती करके उन्होंने गुरु का भाणा, गुरु जो करता उन्होंने चंगा लगता। सी जे तुसी सारे खुश होना चाहते हैं ना, दैट्स ओनली वन फॉर्मूला, आ एक लाइन च आ गया थोड़ा, जे तुसी खुश होना चाहते यू वॉन्ट बी हैप्पी एट ऑल टाइम्स, दैट्स ओनली वन थिंग यू कैन डू। आ फिर पढ़ लो गुरसिख, गुरसिख पूज के पाए भगत पै भाणा पावे, कहिंदे ओ भै विच रहिंदे ने परमात्मा दे ते ओ पाणी विच रहिंदे ने। सो इफ यू वांट टू बी हैप्पी एट ऑल टाइम एक्सेप्ट दैट व्हाट इज हैपनिंग इज ऑल इन द विल ऑफ गॉड, दैट्स हाउ गॉड वांट्स इट टू हैपन। यू हैव टू एक्सेप्ट दिस फैक्ट, तुसी कदे दुखी नहीं होंगे। यू नो वाई आपां दुखी होंदे, अपने ईगो विल कम इन बिटवीन, वाई इज लाइक दैट, वाई इज नॉट लाइक दैट, बड़े सियाणे आपां, हुंदा कुछ भी नहींगा। But you try to change what's supposed to be.
हाँ वो चीज़ नहीं ठीक है। ओके चलो, आप गवाए ना आप गनावे, वेरी नाइस वर्ड ना, आप गवाए कहते अपने आप गवा दो, अपने आप सरेंडर कर दो, ना आप गनावे अपने आप काउंट ना कर। यू लूज योर सेल्फ बट यू डोंट काउंट योर सेल्फ, मतलब की है अपने आप कुछ समझना, अपने आप गवा दे उदे पाने विच। लेट इट बी हाउ ही वांट्स इट टू बी, यू डोंट काउंट योर सेल्फ एस यू हैव समथिंग टू से, कुछ नहीं है। ओके ये देखो हुण कंपलसरी चीज की है, कहिंदे देखो ना संगत जिहड़ी है एनी टाइम एनी प्लेस एनी सीजन एनी ऑकरेंस एनी सैलीब्रेशन यू कैन हैव संगत, संगत हैज टू बी विद अ गुरु। तीजी गल है बिना गुरु तो संगत नहीं होंदी, सतगुरु बाजो संगत ना होई, सीधी जी गल है, नहीं हो सकती संगत गुरु तो बगैर। ओके ये जी है बाबा साधु जी लिखते हैं, जो गुरु हरगोबिंद साहब जी के सन इन लॉ ने, वो लिखते हैं तेरी भगत ना छाडो, कहेंगे हे गुरु हरगोबिंद साहब जी मैं तेरी भगत नहीं छड़दा, मेरे गोबिंद राय, क्योंकि तू मेरा गोबिंद है, तू मेरा मालिक है, तू मेरा मास्टर है, तू मेरा राजा है। तो कहते साध संगत मोको लेहो मिलाए रहाओ, कहते तू मैं साध संगत में मिला दे, हे गुरु जे तू मेरे ते कृपा कर देना, प्लीज यूनाइट मी विद संगत, प्लीज लाइक नो। आप बच्चे कहने भी बच्चे जो तुम इंजीनियरिंग सिखाई तुम इंजीनियरिंग स्कूल पाने, जे बच्चे मेडिसिन सिखाई है मेडिसिन स्कूल में पाने हो। इस तरह ही गुरसिख कहता मैं रब न मिलना, मैं परमात्मा मिलना, पुट मी इन संगत प्लीज, एट मी दैट आई वॉन्ट टू बी दैट बिकॉज आई वॉन्ट टू बी क्लोज टू यू, आई वॉन्ट टू बी वन विद गॉड। फिर देखो अगे हूँ देखो संगत का आउटकम की होंगे है, आप भालते ना खुशियां, महाराज ने सीधा लिखता सर्व सुखा पावो सतसंग, सतसंग में सारिया ही खुशियां हैं, जो खुशियां थोनू चाहिए थोड़ा सतसंगत में मिलनगियां। दूसरा नाम सात संघ पाइए निद नाम, निद खजाना ट्रैशर नाम, नाम वो खजाना है सतसंगत में मिलता है। तो फुलफिलमेंट पूरा संतुष्ट हो जाना, ऑल योर हंगर गोस ऑफ ऑल योर थर्स्ट गोस ऑफ, की है सत्संग पूर्ण सबका, सारे कार्य पूरे हो जाते हैं सत्संगत करके। फिर हूँ मैं बीमार हाँ जी, मेरे को ए आ जी आई एम नॉट हैप्पी आई एम नॉट दिस ना, फॉर दैट सत्संग मिट जात बिकार, सारे बिकार मिट जाते हैं। कैन बी ईदर योर आदि व्याधि उपाधि, आदि मीनस योर माइंड के रोग, साइकैट्रिक दे रोग, डिप्रैशन स्ट्रैस वह भी चलाया जाता है, बॉडी के रोग वह भी चले जाते हैं, जेडे उत्तों कुछ पैना है जो उत्तों कोई जो एक्सीडेंट हो जाना डिग पैना वह भी सारे ठीक हो जाते हैं, पर मिट जाए विकार, ये सारे विकार मिट जाते हैं। फिर आ गया जी ग्लो ऑन द फेस, नाउ सम पीपल हैज द ग्लो, वंस यू लुक एट दैम यू नो ही हैज समथिंग। महाराज कहते हैं मिल साधु संग उदार होए मुख उज्जल दरबार, उन्होंने मुख उज्जल ने, क्यों उज्जल ने, पहली गल देखो नथिंग टू हाइट, दे आर जस्ट लाइक अ मिरर, जे थोड़े अंदर थोड़ा माइंड क्लियर है ना, थोड़े थॉट्स क्लियर है, एनी बॉडी लुक्स एट यू हाँ, यू विल गिव हिम द रिफ्लेक्शन ऑफ दैट पर्सन विल लुक हिज ओन रिफ्लेक्शन इन यू, दैट मीन्स हाँ जो तुम कोई सच्चे बंदे को जाते हैं ना, तुम अपना रिफ्लैक्शन देख सकते हो, जो तुम मिरर के सामने जाओ एक्सरे मिरर के सामने, थोड़े अंदर विकार सारे ना उत्ते आ जाते, तुम पता लग जाता ओ आई गॉट सो मच बैड थिंग्स इन मी, it gives you your reflection because that person is clean, he has nothing to hide. Dooja mukh ujjal ki hai, after you die no people get beaten up with the jamdoot, tarmaraj will question them what you did what you don't, but this people is mukh ujjal, they go tarmaraj ka main matha take them, jamdoot will be offering coffee to them, hai abhi aajo bhai baitho cha pani piyo ji aa le lo ji oh le lo hai na, so main to jara कई लोग चाह नहीं पीते दुध पीते हैं कई माइलो पीते हैं, नो यू कैन गेट ऑल दैट देन नो प्रॉब्लम्स, पर गल की है कहते मुख उज्जल दैट इज दैट काउंट्स वेरी मच, मुख उज्जल दैट मीनस यू हैव नथिंग टू हाइड यू आर जस्ट वट यू आर। फिर दूजी गल पाप नहीं होने, किमें अनख पातक हरणंग, देखो ये जरा शब्द है ना ये सहस्कृति श्लोक गुरु अर्जन देव जी ने लिखे, गुरु अर्जन देव ने सहस्कृति श्लोकों बहुत सोहनी सारी कथा करती जीवन की, बट इन द लास्ट लाइन दिस इज वॉट यू आर हियरिंग नाउ, द लास्ट लाइन ऑफ सहस्कृति श्लोक महला पंजवा कहते अनक पातक हरणंग, कहते के परमात्मा का नाम जप के ना एक नहीं दो नहीं एक जन्म दे नहीं दो जन्म दे नहीं अनेक जन्मों के पाप लथ जाते,
You will be free from all the sins from thousands of birth that you ever had. फिर नानक साध संगन ना संसी है केंद्र इधर संसाना करो don't doubt it. Definitely you again get clean from your sins. How नानक साध संग संगम साध दा संग करके सत्संगत विच जाके सारे पाप धोते जांदे ने don't have doubt in this. महाराज ने लिख भी दिता नै संसी है भी इधर संसा ना करो. देखो महाराज समटाइम emphasizes on the thing again and again भी तू संसा ना करो. I'm telling you the truth. See, now, if you have seen something with your eye, dujiyan ne nahi dekhi, you can tell them, main aa dekhya hai bhai, man lo gal, main dekh ke aaya. But Maharaj, in his time, has also shown people, the next world, dekhya ho ki hunda utthe, dikhai bhi hai unhanu, te phir oh mande. Okay, so, effects of sangat. Sangat jehdi hai, kehnde, ohda great effect hunda hai ji sangat da. Now, when your children go to school, it goes to anywhere they mix the circle of friends, you are very worried they unnu galat circle of friends mil jave, right? Je druggy mil gaye, druggy ban gaye, ne nasheedi ban gaye, nasha peen lag jana unna ne. Je agar unnu changi sangat mil jave, what will happen? Oh, sant ban jange. See, it all depends on the circle of friends. That's why it's very effective. हर एक बंदा इमिटेट करता, हर एक बच्चा दूजे नु देख के इमिटेट करता है इन दिया संगत. से इफ द चाइल्ड गोज इनटू गैंगस्टर्स, वाह, देन ही विल बी थिंकिंग दैट ही इज अल पाचिनो गॉडफादर. ओ फिर इमेजिन करूंगा कुर्सी ते मैं बैठा हूं थे. यू डू यू वांट दैट? नहीं ना. सो सी वेयरएवर दे गो दे वांट टू इमिटेट. सो इस करके बहुत वड्डा इफेक्ट हुंदा है. दूजी गल, गुरबाणी दे विच गुरु महाराज ने आपां दस दिता, स्ट्रेस कर दिता भी गुरसिखां दी संगत करो. वाई? बिकॉज गुरसिखां ने थानू कुछ बना देना. दे विल मेक समथिंग बिकॉज दे डोंट हैव एनीथिंग दे वांट फ्रॉम यू नो. उन्होंने की लैना थोड़े तो, वह पहला ही भाड़ा मनी बैठे है. यू नो वट दे वांट फ्रॉम यू? नथिंग. यू नो की लैना थोड़े तो? ओके, फिर साह संगत दे विच मन जिहड़ा खिड़दा है, मन दे विच ग्रेट आइडियाज आउंदे ने, मन चंगी तरह सोचता है. एंड यू सी मोस्ट ऑफ द टाइम लोग कहते हैं 99% थोड़ा मन की करता है रिग्रेट और ही थिंक्स यूसलेसली. कहते हार्डली 1% कि बंदा प्रोग्रेसिव सोचता. दिस इज हाउ वी आर लिविंग अवर लाइफ. इन 1% वो भी कितने जे आ जाए तो प्रोग्रेस. देखो लाइफ है, हर एक उम्र के यू कम टू अ सर्टन लैवल, यू कम सर्टन लैवल ऑफ मच्योरिटी. पर की हुंदा है जो उम्र बुढ़ी होंगी ना, बंदा छड़दा जांदा है, नहीं ला ए नहीं ला, आई एम जस्ट व्हाट आई एम, आई एम जस्ट व्हाट आई एम, ओ उठे खड़ जांदा है, उदा स्टॉप लग जांदा है. बट देन आई हैव टू आस्क दैट पर्सन, यू आर लिविंग फॉर व्हाट? फॉर व्हाट आर यू लिविंग द लाइफ? देन तेरा खाना होर कोई खा लूगा, होर किसी नु दे दे. सी द थिंग इज द पर्पस ऑफ लाइफ इज वेरी इंपॉर्टेंट. हुण जे पर्पस ऑफ लाइफ ही नहीं हैगी, फिर रह के की करना है? शरीर रख के की करना? You are not being used to yourself and you are giving trouble to others. Right? You have become burden to others, then why you want to keep this body for? Hun apan nu fikr ki hunda meri body reh jave. But eh nahi sochde main karna ki hai. It's just like keeping a car for the sake of having a car, but you never want to drive it. Then what was the use of having a car then? Why are you paying the road tax for? Why are you putting money for the service and all that? What for? की करनी है? ये गल ना. सो इतने महाराज कहते हैं जरा ये गल् ने ना मन में खिड़िया, दैट मीनस एवरी डे यू वेक अप विद अ होप, मैं अज ये करना, मैं ये करना, ये करना, समथिंग टू डू, समथिंग टू फील इंपॉर्टेंट, टू जस्टिफाई ईच बाइट ऑफ फूड दैट यू आर टेकिंग. यू रिमेंबर, लोगों को खाना नहीं मिलता, आप खाना खा रहे हैं. जे यही खाना तुसी वो गरीबों को जाके दे दो, योर वन मील कैन बी देयर वन डे मील. हाँ बेचारे की थिंक आई मस्ट बी यूजफुल देन. ओके, ताई लोग कहते ना अजकल ग्रीन ग्रीन वर्ल्ड का कम आ गया ना, दे कंपेयर की कंपेयर करते हैं. इफ यू यूज काउस फॉर मीट अगेंस्ट काउ फॉर डायरी, और यू यूज द सेम लैंड टू कल्टिवेट वेजिटेबल्स, इज मोर यूजफुल, ग्रीन, कार्बन फ्री. क्यों होंगे ने? बंद ने अज तक यह नहीं पूछा भी बंद की भी कैटेगरी बना दो, द यूजलैस वंस, द अबिट यूजफुल, द मोस्ट यूजफुल, है ना.
ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਉਹ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਨੂੰ ਚੱਕੋ ਜਾ ਕੇ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਆਲਮੋਸਟ ਯੂਸਲੈਸ ਪੀਪਲ ਔਨ ਦ ਅਰਥ ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇ ਸਪੀਕ ਲਾਈਸ ਡੇ ਐਂਡ ਨਾਈਟ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ ਜੇ ਦੇਖੋ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਫੇਥ ਜਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਸਰਧਾ ਉਪਜੈ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਸ਼ਰਧਾ ਆਉਂਦੀ ਮਨ 'ਚ ਫੇਥ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਹਰ ਰਸ ਚਾਖ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਦਾ ਰਸ ਚਾਖ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਆਈ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਫੋਰ 1 ਈਅਰ ਆਈ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਫੋਰ 10 ਈਅਰਸ ਆਈ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫੋਰ 50 ਈਅਰਸ ਆਈ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫੋਰ ਮਾਈ ਹੋਲ ਲਾਈਫ ਅਨਦਰ ਬਰਥ ਆਈ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਗੇਨ ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਨਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਵਿਦ ਇਨ ਸੈਕਿੰਡਸ ਯੂ ਗੈਟ ਦੈਟ ਰਸ ਜਿਸਾ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਹਰ ਰਸ ਚਾਕ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਵਿਦ ਅ ਗੁਰੂ ਯੂ ਕੈਨ ਐਲੀਵੇਟ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਸੋ ਫਾਸਟ ਨਾਊ ਡੇਜ਼ ਪੀਪਲ ਗੈਟਿੰਗ ਵੈਰੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਵਿਦ ਬੁਧਿਨਿਜ਼ਮ ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਰਨਵਾਨਾ ਇਹ ਉਹ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਨਾਓ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਓ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਉਹ ਟੰਗ ਜਬ ਜਾ ਕੇ ਟੂੰ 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 ਕਰਦੇ ਉਹ ਸਰੀਰ 'ਚੋਂ ਸਾਡੇ ਜੇ ਟੂੰ ਟੂੰ ਹੁੰਦਾ ਐਵਰੀ ਦੋਸ ਥਿੰਗਸ ਆ ਨਾ ਆਲ ਦ ਪਖੰਡ ਕਮਸ ਇਨ ਯੂ ਨੋ ਕੋਈ ਸਾਧ ਗੁਰੂ ਦਾ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਧ ਗੁਰੂ ਵਰਸੇ ਵਨ ਥਿੰਗ ਵਾਹ ਵਾਹ ਸਾਧ ਗੁਰੂ ਐਸੇ ਦੇਸ਼ ਉਹ ਦੀਪਕ ਚੋਪੜਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈਗਾ ਉਹਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਤੀ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹ ਗਿਆ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲੀਆਂ ਬਸ ਗੁਰੂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਜਾਓ ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਨੇ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਨਾ ਇਫ ਆਈ ਗਿਵ ਯੂ ਸਟੇਅਰਕੇਸ ਯੂ ਵਾਕ ਅਪ ਟੂ 10 ਸਟੋਰੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਐਂਡ ਆਈ ਗਿਵ ਯੂ ਅ ਐਲੀਵੇਟਰ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਬੈਟਰ ਇਹ ਐਲੀਵੇਟਰ ਗੁਰੂ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਜੋ ਵੀ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੋ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਰਸ ਨਾ ਆਵੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਮਥਿੰਗ ਰੋਂਗ ਵਿਦ ਯੂ ਆਵੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਰਾਈਟ ਦੈਟਸ ਨੋਟ ਫੇਅਰ ਰਾਈਟ ਬਲੇਮ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਭਾਈ ਉਹ ਕਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਆ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਐਸਾ ਕਰਦਾ ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਸ ਦਿੰਦਾ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਐਂਡ ਦੈਨ ਨਾ ਯੂ ਵੈਦਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨੀਏ ਚਾਹੇ ਨਾ ਮੰਨੀਏ ਨਾ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਆਈ ਕੈਨ ਗਰੰਟੀ ਯੂ ਦੈਟ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗੀ ਬੈਠਾ ਨਾ ਗੁਫਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਫੋਰ ਦ ਪਾਸਟ 100 ਈਅਰਸ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਉੱਥੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਰਸ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਵਿਦ ਇਨ 5-10 ਮਿੰਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆਈ ਕੈਨ ਗਰੰਟੀ ਯੂ ਦਿਸ ਸੋ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਹੋਮੈ ਨੂੰ ਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਹੋਮੈ ਮੈਂ ਵਾਹ ਓਕੇ ਦੈਨ ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੀ ਹੋਮੈ ਮਲ ਲੱਗੀ ਕਹਿਣਗੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਮਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਨਮਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਜਨਮ ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਕਿੰਨੇ ਜਨਮ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆਏ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਓਕੇ ਸੋ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਮਲ ਲਹਿ ਜਾਵੇ ਗੋ ਕਹਿਣਗੇ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹ ਮੈਲ ਲੱਥ ਜਾਂਦੇ ਜੈਨ ਯੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਯੂ ਆਰ ਨਥਿੰਗ ਬੀਇੰਗ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਇਜ਼ ਦ ਬਿਗੈਸਟ ਪੇਨ ਦੈਟ ਯੂ ਕੈਨ ਐਵਰ ਹੈਵ ਇਨ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਲਿਵਿੰਗ ਯੋਰ ਮੈਂ ਆਊਟ ਇਜ਼ ਦ ਮੋਸਟ ਹੈਪੀਐਸਟ ਮੂਮੈਂਟਸ ਆਫ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਦੇਖੋ ਨਾ ਦ ਡੇ ਪੀਪਲ ਟੈਲ ਯੂ ਆਰ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਯੂ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਗੁੱਡ ਸਰਵਿਸ ਯੂ ਫੀਲ ਦੈਟ ਕੁਛ ਦਾ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਬਟ ਦੈਟ ਟਾਈਮ ਯੂ ਫੀਲ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਯੂ ਨੋ ਵਾਈ ਉਹ ਮੈਂ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਦੈਨ ਵੈਸੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀਤਾ ਰਾਈਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਪੀਪਲ ਡੂ ਵਾਟ ਉਹ ਕੋਈ ਯੂ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜੀ ਇਨ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ ਦੈਟਸ ਨੋਰਮਲ ਵੀ ਆਰ ਹਿਊਮਨਸ ਰਾਈਟ ਓਕੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆ ਜਾਓ ਭਾਈ ਅਦਲੀ ਜੀ ਤੇ ਨਾ ਭਾਈ ਅਦਲੀ ਜੀ ਵਾਸ ਗੁਰਸਿੱਖ ਆਫ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਭੈਣੀ ਭੈਣੀ ਇਸ ਅਲੀਅਰ ਨੇਮ ਬਾਅਦ 'ਚ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹੀ ਚੇਂਜ ਦੈਟ ਨੇਮ ਟੂ ਚੋਲਾ ਦੇਖੋ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਵੈਂਟ ਟੂ ਦਿਸ ਚੋਲਾ ਪਿੰਡ ਮਹਾਰਾਜ ਵਾਸ ਹੰਗਰੀ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾ ਇੱਕ ਸਰਪੰਚ ਦੇ ਘਰ ਚਲੇ ਗਏ ਚੋਲਾ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਲੱਗ ਗਏ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਜਾ ਕੇ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਲਾਈਕ 10-11 ਅਕੋਰਟ ਨੀਦਰ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਨੀਦਰ ਲੰਚ ਉਹ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮਾਈ ਨਾ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਸੋਚਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਗੀ ਲੰਚ ਨੂੰ ਤਾਂ 2 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਣੇ ਆ ਉਹਨੇ ਵਿਚਾਰੀ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਆਪਾਂ ਚੋਰੀ ਕੁੱਟਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਨਾ ਵਿਚਾਰੀ ਨੇ ਚੋਰੀ ਕੁੱਟੀ ਉਹਨੂੰ ਚੋਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਉਹਨੇ ਚੋਰੀ ਕੁੱਟ ਕੇ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਵਾਸੀ ਲਿਆਂਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਰੱਖਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਮਹਾਰਾਜ ਚੱਕ ਕੇ ਖਾਧੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਹ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਚੋਲਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਭੈਣੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਚੋਲਾ ਹੈ ਲੋਕ ਆ ਗਏ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਭੈਣੀ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਚੋਲਾ ਹੈ ਭੈਣੀ ਆ ਚੋਲਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਚੋਲਾ ਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਲ ਦਾ ਟੈਕਸ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫਿਸ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਚੋਲੇ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਚੋਲਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗਾ ਦੈਟਸ ਨੋ ਸੱਚ ਪਿੰਡ ਆ ਚੋਲਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਦੇਖ ਲਓ ਆਪਣੇ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਕਿਤਾਬਾਂ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਚੋਲਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਵਰਡ ਚੇਂਜ ਈਵਨ ਇਨ ਦਿਆ ਰਿਕਾਰਡਸ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਤਾ ਚੋਲਾ ਹੈ ਗੱਲ ਇਹ ਖਤਮ ਅੱਜ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੋਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੋ ਇਹ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਓਕੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਵਾਸ ਅ ਚੋਰ ਭਾਈ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਨਾ ਇਫ ਯੂ ਹਰਟ ਆਫ ਹਿਮ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਚੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ
इन्हें की किया लाइफ स्टॉक जिहड़े सी ना पिंड दे मंझां गाइयां वह कढ लिया आ सारियां पिंड दियां गाइयां ना चोरी करके लियांदियां इट वॉज हंड्रड्स ऑफ दैम तो लोगों ने की किया रात नूं किसे नूं पता लग गया वो पिछे पै गए इन्हें लिया के ना सारिया छप्पड़ चवाड़तियां छप्पड़ यू नो राइट एक लेग जहाँ होंगे वो चवाड़ के तो यह आप भजया मैं कितने लुका होने करके सारा पिंड आ गया ये पिछे ये भाई अदली जी के घर च लिया गया भाई अदली जी बत्ती जगती सी बिकॉज ही वेक्स अप इन द नो अमृत वेले उठते होंगे से घर च लिया गया भाई अदली नूं कहिंदा भाई मैं चोर हाँ पिंड मेरे पिछे पिया इन्होंने मैं मार देना अज भाई अदली जी कहिंदा कहिंदा भाई चंगा कहिंदा मेरी मदद करो भाई अदली जी कहिंदा एक शर्त आ जे तू चोरी छड़ देंगा ना मैं तेरी मदद करदा वह कहिंदा ठीक मैं अज तो चोरी छड़ी ओके उन्हें चोरी छड़ दी उन्होंने कोल बिठा लिया भाई अदली जी ने सारा पिंड आया उन्होंने फुटप्रिंट्स देख के ना गाइयां दे उत्थे पहुँच गए भाई अदली बट भाई अदली वॉज सो रिस्पैक्टेड वह कहिंदे भाई अदली तो चोरी नहीं कर सकता वो घर में आके ये बैठा सीगा आके उन्होंने बुआ खड़काया भाई अदली कहिंदे चोर हैगा इत्थे कहिंदे कोई चोर नहीं इत्थे नाउ वी स्टॉप हियर भाई अदली जी लाइंग इज ही लाइंग सी यार दैट्स व्हाई जिहड़ा बोलना है ना झूठ ते सच दा ना इट्स अ वेरी थिन लाइन हुण देखो भाई विधि चंद एक चोर है वह भाई अदली जी को आया उन्हें कहा तू चोरी छड़नी है उन्हें गल मान ली कहना मैं चोरी छड़नी है नाउ ही बिकम्स वट सत्संगी अदली वह सत्संगत में आ गया नाउ एक चोर भी सत्संगत में आवे ही इज नो मोर चोर भाई अदली इज नॉट लाइंग राइट बिकॉज संगत च की होंगे यू कम एन हियर एंड यू मनना भी आ गल ठीक है तू संगत बन गए सो वो चोर भी आके भाई विधि चंदी संगत बन गया वह कहते नहीं आया कोई चोर दैन वह कहते साड़िया गाइया कट के लै गया भाई अदली जी कहते जाके देख लो छप्पड़ वो थोड़िया गाइया यू नो वट हैपन भाई अदली जी वस गुरसिख ने उन्हें अरदास की महाराज अगे द कलर ऑफ ऑल द गाइया चेंज जिहड़ियां भूरियां सी कालियां बन गया कालियां चिट्टियां बन गया द कलर जस्ट एक्सचेंज यू नो सारे वो बेचारे देखण आए आ मेरी गाय नहीं कलर डिफरेंट है यह नहीं मेरी गाय लगती है नहीं नहीं कलर डिफरेंट है वो कहते साड़ियाँ नहीं मुड़ गए सारे फिर भाई विधि चंदी उन्होंने चरनी पै गया भाई अदली जी के कहता तुम मैं बचा लिया मैं सिख बना लो भाई अदली जी कहना नहीं गुरु अर्जन देव जी मेरे गुरु ने तू उन्हों का सिख बन जाके भाई अदली जी फिर भाई विधि चंद लैके गुरु महाराज को गया गुरु अर्जन देव जी तो उन्होंने उत्थों सिखी मिली एंड भाई विधि चंद बिकेम सो क्लोज टू द गुरु ये बहुत वड्डा गुरसिख होया गुरु हरगोबिंद साहब के टाइम तक ये रहा तो इन्हें बहुत सेवा की फिर बाद ओके सो इन साखी फेर कर बट द पॉइंट इज द इन अ संगत इवन अ चोर कम्स ही इज नो मोर अ चोर ही इज नो मोर अ चोर ओके नाउ संगत का गुण बहुत अधकाई कहे देखो संगत का गुण बहुत वड्डा है पढ़ सूआ गणक उदारे ओके हुण इत्थे एक साखी होर आउंदी है एक ना गणका हुंदी सी गणका यू नो वट वट गणका वर्ड मीनस आ प्रोसीट्यूट ओके प्रोसीट्यूट नूं गणका कहिंदे आ कहिंदे हुण भाई गुरदास ने लिखिया ना मैं उही तुहानूं उह साखी उवें ही दस दिंदा है गणका पापन होए कै पापां दा गल हार परोता कहिण लगे पापन सी बेचारी बेशवा सीगी प्रोसीट्यूट सीगी कहिंदे उहनें गल विच ना पापां दा हार पाया होया सी ते कहिंदे महापुरख अचा जिहड़ा हन अचानचक कहिण लगे विदाउट टैलिंग सडनली उहदे घर दे मूहरे आ गए गणका वाड़े आए खलोता कहिंदे उह जिहड़े हन उह साध जिहड़ा सी ना गणका दे घर मूहरे खड़ गए क्योंकि बहुत मीह पै रहा सी ही कुडंट सी एनी शेड सो ही केम टू द प्रोसीट्यूट्स हाउस गणका दे घर विदाउट नोइंग दैट गणका प्रोसीट्यूट बेचारा आ गया उत्थे ते दुरमत देख दयाल होए जदों उहने गणका वाल देखिया ना वी प्रोसीट्यूट आ ना उहनूं बहुत तरस आया उहदे ते ही फील पिटी वो साधु नूं बहुत तरस आया उहदे उत्ते कहिंदे होए हत्थां उसनूं दितोण तोता गणका ने भी हथ जुड़ के कहा कि मैनूं बख्श लो मैं बहुत पाप किए आ भी मेरा भी तुसीं भला कर जो उहदे हथ विच इक तोता सीगा पैरट वो साध दे यू नो व्हाट ही डिड ही गेव दैट तोता टू गणका कहिंदे तू आ रख ला फिर की होया कहिंदे राम नाम उपदेश कर कहिंदे फिर की होया उन्होंने नाम नाम का उपदेश दिता वो तोता जिहड़ा सी ना राम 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 करता हुंदा सी ते इन्हां ने गणका नूं देण लगियां साध ने कहा कि तू सवेरे उठिया कर उठ के ना ये तो राम राम खोया कर भी ये राम राम करदी है वट वट वॉज द थिंग वो साध चाहुंदा सी कि ये भी राम राम करे कहिंदे इन्हूं उठ के तू राम राम कराएगा घंटे दो घंटे वास्ते सो उन्हें ड्यूटी समझ ली मेरी ड्यूटी है नो आई हैव गॉट तोता उन्हूं मैं राम राम जपाउणा सो वो भी उठ करदी है बेचारी उन्हूं राम जपाउंदी है ते कहिंदे है खेल गया दे वंच सो होता कहिंदे की हुंदा है ना वो करदी करदी कहिंदे आ कट द स्टोरी शॉर्ट फॉर यू
की होंदा ना, वह हर रोज़ सवेरे उठती है ना, राम राम उतुता राम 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 वो करी जाता है। सो हर रोज़ यदा एक काम। एक दिन की होया, एक सप्प ने जाके तोते नू डंक मारता, तोता डाइट एंड गणका डिनो डक सी। वह सवेरे उठी, वह कहती भाई राम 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 राम, वो नहीं बोलता हूँ, उन्हें उदे केज विच हाथ पाया, यू वॉज डक राइट, उन्हें राम राम कर दी ने हाथ पाता, उस सप्प ने उदे भी डंक मारता। सो गणका डाइट वाइल सेइंग राम राम, सो उदा उदार हो गया। से देखो वो साध ने ही नोस दैट उपदेश नाल इन्हें ठीक तो आना नहीं, बिकॉज शी डिडंट स्टडी एनीथिंग, पर उदा भी उदार हो गया राम दे नाम नाल, क्योंकि वह साध जिहड़ा उदा गुरु बन गया से उदा उपदेश दे के चलिया गया। सो दैट्स हाउ इट सेड साध संगत का गुण अधिकाई, कहते कि संगत का गुण बहुत अधिकाई है, क्योंकि पापी भी उत्थे आके तर जाते हैं। इफ यू हैव गुड कंपनी इन योर लाइफ वेरी इंपोर्टेंट। फिर गुरमुख एंड संगत, ये की है, कहते जरा गुरमुख तो संगत आ ना, यह दोवें एक चीज़ ने, किमें ने, गुरमुख जड़े ने जड़े हैं हमेशा रेंदे ने संगत दे आसरे, दे लिव डिपेंडिंग ऑन द संगत, उन्होंने वास्ते संगत ही सब कुछ है, विदाउट संगत दे आर नथिंग, दे डोंट फील दैट दे हैव एनीथिंग, दे आर गोल ऑफ लाइफ इज बीइंग इन संगत। फिर गुरमुख जड़े ने इस तरह ने, जिम्मे एक बी आ ना उड़दा उड़दा जाके लोटस फ्लावर से बहुत ना, इस तरह ही होंगे ने, उन्हां दी सोचनी ऐसी है। कहिंदे भाई गुरदास जी ने यही गल लिखी ना, जैसी दिस इज अ कवित नंबर 14। सो इत्थे कहिंदे जल सह निकास मीन राखी है पटंबर में, ओके नवा सी किन्ना सोहना एग्जाम्पल है। कहिंदे मच्छी है ना पानी विच, तुसीं उहनूं कढ के एक सिल्क का मोस्ट एक्सपेंसिव कपड़ा लै लो, मोस्ट एक्सपेंसिव कपड़ा है, तुसी मच्छी नू पानी विचों कढ के उस सिल्क दे कपड़े ते पा दो, मोस्ट एक्सपेंसिव है सिल्क दा कपड़ा, वेरी गुड। कहिंदे बिन जल तरफ तजत प्रै प्राण है, मच्छी तड़फ तड़फ के मर जांदी है, ऑल्दो यू आर गिविंग द मच्छी अ सिल्क क्लॉथ, मोस्ट एक्सपेंसिव क्लॉथ, तुसी उह मच्छी नू कहिंदे मैं तेरी सेवा करांगा, मैं वाह मच्छी डाइस विदाउट वाटर, वह तड़फ तड़फ के मर जांदी है, शी डजंट केयर अबाउट ऑल द लग्जरी दैट यू कैन गिव, शी ओनली वांट्स वाटर। फिर दूजा एग्जाम्पल, बन में पकर पंछी पिंजरी में राखी है, तो कहे देखो हूँ तुम एक चिड़ी नो बर्ड न फड़ के लियाओ, उन्होंने केज में बंद कर दो, एंड द केज इज मेड ऑफ गोल्ड, वेरी नाइस केज, इज लाइक अ बंगलो, ऑल द फैसिलिटीज आ दै, हाँ सब कुछ कमरे बने हो, बहुत वाला सोहना केज तुम बना के दता उन चिड़ी नो, कहे बिन बन मन उन मनो उन्मान है, वह बेचारी फिर भी दुखी होगी कि मैं उड़ के नहीं जा सकती, मैंने पिंजरे च बंद करता, शी विल नॉट बी हैप्पी इवन दू कैन गिव अ हाउ बिग केज यू ऑन गिफ्ट टू, सोने का होवे डायमंड का होवे शी डजंट केयर। फिर आ गया जी तीजा एग्जाम्पल, भामनी पतार बिशरत अत शिन दीन, कहे कि होया जिमें एक वाइफ है वह हसबेंड वो तो दूर हो गया, ओके वाइफ तो हसबेंड दूर हो गया, नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट दोस वाइफ हू लव देयर हसबेंड, nowadays will be a bit weird for many people when the husband goes out, the wife will say yes. They are not those kind of things. Okay, oh wife that misses the husband when the husband is not around, okay time mara ne badhiya de example datte hoye ne, kehne dekho na ek wife hai jida husband dur chalya gaya, and then ki hunda hai, kehnde bilakh badan tahe bhavan payan hai, कहिंदे उहदा घर कितना भी सोहना होवे ना, उन्हें लगता मैं जंगल च बैठी हाँ जो मेरा हसबेंड है, देयर इज नो वन फॉर मी हियर, देयर इज नथिंग फॉर मी हियर विदाउट माई हसबेंड, ओके। हुण चौथा एग्जाम्पल ले लो, कहिंदे ये तीन एग्जाम्पल दे के भाई गुरदास जी कहिंदे तैसे गुरसिख बिछड़त सा संगत में, इसे तरह ही जिहड़ा हन सिख संगत तो बिछड़ के दुखी होंदे, उन्होंने दुख होंदा जीवन जतन बिन संगत ना अन है, उन्होंने वास्ते उन्होंने कोशिश is only to get sangat, nothing else, that's their life, this is how they love the sangat. Hun aage sakhi bhai gurdas ji di, bhai gurdas ji as we have discussed this sakhi earlier, now we are going to look into only one perspective. Guru Har Gobind Sahib ji did a test for bhai gurdas ji, right, he went to buy horses in Kabul, so suddenly the money turned into stones,
भाई गुरुदास जी रन अवे फ्रॉम द टू कांशी भज गए छड के डर के भी की हो गया लोग आगे घोड़े देन लगे हैं घोड़े पहुँचाते अमृतसर पैसे देने पैसे पत्थर बन गए वो क्योंकि भाई गुरुदास ने यह गल कही सी जे गुर संघ वरतदा सिख सिद्धक ना हारे भाई गुरुदास ने यह गल कही सी सिखां नूं कहिंदे भावें गुरु किड्डा भी टैस्ट लवे ना सिख नूं अपना सिद्धक अपना फेथ नहीं हारना चाहिए गुरु महाराज ने कहा मैं तेरा टैस्ट लैंदा हर टैस्ट यू वन डे सो यह टैस्ट होया सी भाई गुरुदास जी का हुण वह है तो गोल कॉइन सीगे भाई गुरुदास नूं वह ठीकरियां दिसदियां सीगियां बेचारे नूं महाराज ने उही दिखाउणा सी ना उहनूं वह भज गया बेचारा छड के वह भुग गया टेंट पाड़ के की हुंदा भाई गुरुदास जी वेंट टू कांशी इन कांशी वट ही डिड वॉस ही वेंट द किंग नोज भाई गुरुदास जी उन्होंने बहुत सत्कार किया भाई गुरुदास अपना गुरु मन के ना वह हमेशा पूजा करता से भाई गुरुदास की दैन हिस राज दरबार द किंग वर्शिप ऑन द फ्लोर ही विल गिव हिज थ्रोन टू भाई गुरुदास जी कहते तू इतें बह के कथा कर भाई गुरुदास जी डिड जपजी साहब की कथा इन कांशी वन पौड़ी ईच डे ही यूज टू डू कथा वन पौड़ी ऑफ जपजी साहब ते नाल नाल भाई गुरुदास जी यूज टू राइट कबित दिस इज वेयर ही रोट द कबित वारा ही रोट अलिया कबित ही रोट वैन ही वॉज इन कांशी सो उन्होंने 500 तक उन्होंने ये लिखिया तो उन्होंने सत्कार इन्ना ज्यादा से ना भाई गुरुदास जी वॉक यू विल हैव द बॉडी गार्ड्स फॉलोइंग हिम टू टाउन वो रहा महलों के विच किन्ने नौकर से उत्थे भाई गुरुदास जी ने वो कबित लिखते सके वो कबित आया 520 वाला कबित आया ही कुडन स्टैंड इट उन्होंने इन्ना दुख होया मैं संगत तो बाहर हाँ संगत नहीं मैं गुरु की मिलती ही रोट द 520th कबित ही पुट इन टू अ पेपर ही सेंड टू गुरु हरगोबिंद साहब जी गुरु हरगोबिंद साहब को गया महाराज ने पढ़िया कहते हाँ हाँ भाई गुरुदास जी है कहते चलो भाई जेठा जी खड़े से कहते फड़के लियाओ महाराज जी रोट अ हुक्मनामा ही इज अ मुजलिम ही इज अ क्रिमिनल ऑफ द गुरु नानक साहब कहते उन्होंने हथ पैर बन के मेरे को लगे ना हो ये सिख भाई जेठा जी तो दो तीन सिख गए कांशी वो जाके राजे ने हुक्मनामा सुनाया गुरु हरगोबिंद साहब का ना ही कुडन से नो पर वो बेचारा इन्ना दुखी होया कहना भाई गुरुदास वर्गा गुरसिख कितने है वाई यू डू दिस टू हिम वो हथ पैर क्यों बनने ने और राजा कहना मेरे बन लो ये ना बनो ये मेरा गुरु है तो भाई जेठा जी कहने भाई गुरुदास जी कहते नहीं कहते मेरा गुरु ने मैं सद लिया दिस इज वट आई नीड महाराज ने अपने संगत में मैं याद कर लिया दैट्स ऑल आई नीड भावें हथ बनो भावें जो मर्जी बनो यू जस्ट इमेजिन योर रिस्पेक्टेड फिगर द होल कंट्री लुक्स हाई ऑन यू इवन द किंग बाउज डाउन टू यू भाई गुरुदास ने अपने हथ बना ले And they took him around the town 2 or 3 times, you know. Lok dekhde ya kothiyan te chadh ke vene ki kasoor karta. See, Bhai Gurdas ji, to get the sangat of the guru, he sacrificed his home, his pride, everything got. Kuch bhi unhone nahi. For him, the sangat of the guru is the most valuable thing that I can ever ask for. So, Bhai Gurdas ji, ture on the air. रस्ते विच भाई गुरुदास जी पढ़ते हैं श्री गुरुदेव समेव सो संगत कहिंदे मेरा गुरुदेव मेरा प्यारा गुरु जिहड़ा है ना वह संगत विच मिलिया होया है समाया होया है तो देखो पैरी पे पै जरा पैरी पे कहिंदे मैं पैरी पैंदा हाँ भाई पैरी पै भाई सारे तुसी भी पैरी पो मेरे भाई जिहड़े मेरे गुरसिख मैं उन्हां दे भी पैरी पैंदा है पैरी पै ये शब्द सारे राह पढ़ते आए भाई गुरुदास जी आके फिर गुरु हरगोबिंद साहब जी ने मूहरे आ गए तो महाराज ने की किया कहिंदा ओके मुजरिम आ गया गुरु घर का भाई गुरुदास ने महाराज के चरणा से हाथ रख कहते पातशाह बख्श लो एंड डोंट फॉरगेट ना भाई गुरुदास जी वॉज द मामा जी ऑफ गुरु अर्जन देव जी सो ही वॉज लाइक अ नाना जी टू गुरु हरगोबिंद साहब जी एंड ही टॉट गुरु हरगोबिंद साहब जी नो ड्यूरिंग हिज यंग टाइम ही वॉज कैरिंग गुरु हरगोबिंद साहब जी इन हिज बुकल येट दैट मच ऑफ रेस्पेक्ट ही हैड फॉर द गुरु सी दिस द वैल्यू ऑफ संगत एंड भाई गुरुदास जी के ना जिन्हें कविता 520 तो बाद उन्होंने यही गल दे लिखे ने अंटिल ना जरा एक कवित आता है ये जरा 556 नंबर का है देखो जिदन उन्होंने चिट्ठी लिखी ही वॉज राइटिंग द कवित ना 520 बाय द टाइम दैट गुरु कॉल्ड हिम ही ऑलरेडी रोड 56 मोर कवित ऑन दिस ताइयों दा नंबर 556 आ गया इन्ने कवितों लिखते होंगे सन गुरु के विराग में ऑल द कविट्स आर द सेम इन द वे दैट ही इज क्राइंग फॉर संगत आस्किंग द गुरु टू कॉल हिम ओके
देखो ना जैसे एक बिरख में होत है अनेक फल, जिवें एक दरख्त तो बहुत सारे उहदे फल उहदे फ्रूट्स लगदे ने, तैसे गुरसिख साध संगत आकार है। कहिंदे गुरु नानक एक ओ दरख्त है जिहदे फल ने गुरसिख। नाउ हाउ कैन बी द फल बी डिफरेंट फ्रॉम द ट्री एंड द सेम फल टेकिंग द सीड यू कैन पुट यू कैन गेट अनदर ट्री अप। सी हाउ द रिलेशनशिप बिटवीन अ गुरु एंड अ सिख। थोड़ा जा डूंगाई ना अपने मन च सोच के देखियो, ट्री है गुरु नानक, फ्रूट्स आर सिख, देन फ्रूट खा के बीज बीज दो, फिर एक दरख्त आ गया, फिर उन्होंने फिर फ्रूट्स लग गए। अगे थोड़ा तुम आप ही गल सोचियो, देखो कैसी सोहनी रिलेशनशिप है एक गुरु की सिख। ओके नैन बहुत वारी आया ना, पीपल आर नॉट इंप्रूविंग दियर लाइफ, आ गल है। They come to Sangat, you are seeing them like that, they are still drinking in the wrong company, this one, that one, they just do all things that they do, the bad things that they do, they are doing the karcha ferna, they are doing the rotiyan di seva, for 20, 30 years they never change. Why they never change? You know why? Because they didn't came with the intention of joining the Sangat. They came there to fill up their time. To try to be important, to take the leadership, to take positions, to show people their power, to be somewhere where people will look onto them, they become important. This is what they do. So now can you blame the guru for them? Now a patthar nu leke tusi paani ch chhad do. 20 years, 200 years, 2000 years to take out the patthar out will be dry. That's how it is. So Kabir Sahib ne likhya hai, Kabir Sacha Satguru kya kare jo sikha main chook. So very important your intentions of going to the Sangat. Sangat vich jana apne aap nu improve karna, apne aap nu marna hai. Guru di gal sunni. Because you want to become better, right? If you want to become better, you cannot take an example of a beggar, right? You will take an example of the king if you want to be better. So how can you think of becoming better but you want to follow the beggar's way? Can't, right? Eh gal hai sir. Okay, hun dekho bhai Mani Singh ji ne likhya na, very nice, eh likhya sikhan di bhagat mala vich, kende kaag hansan di sangat milke moti nahi chugde. Kehne lage tusi jehde kaan hunde na crow hunde, jehde crow di sangat vich jehda han crow utt gaye jaake hansan di sangat vich beh jaan. Hans means swan. ਸਵਾਨ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਡਾਇਮੰਡਸ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰਲਸ, ਉਹ ਪਰਲਸ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂ ਉਹਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਥੋੜੋ ਪਰਲਸ ਖਾਣੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੀ ਖਾਏਗਾ? ਉਹ ਟੱਟੀ ਖਾਏਗਾ। ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ ਆ, ਵਿਸ਼ਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਬੋਲੇਂਗੇ ਸਿੱਟੀ ਗੱਲ ਸਿਰੇ ਡਵੇ, ਰਾਈਟ? ਉਹਨੇ ਉਹੀ ਗੰਦ ਖਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਜਾਏਗਾ, ਰਾਈਟ? ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਅਤੇ ਨੀਰ ਖੀਰ ਨੂੰ ਨਿਰਾਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜਦੋਂ ਸਵਾਨਸ ਨਾ ਆਪਣੀ ਚੁੰਝ ਪਿੱਕ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਦੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਦੁੱਧ, ਸੋ ਇਹ ਵਿਲ ਜੇ ਪਾਪਾ ਪਨੀਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਸੋ ਪਾਣੀ ਅੱਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਦੁੱਧ ਦਾ ਸੋਲਿਡ ਅੱਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਚੁੰਝ ਪਾਏਗਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਟ ਨੈਵਰ ਹੈਪਨ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਦ ਹੋਲ ਵਰਲਡ ਯੂ ਹੈਵ ਗੋਟ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਇਨ ਐਵਰੀਥਿੰਗ, ਬਟ ਵੀ ਐਸ ਅ ਹਿਊਮਨਸ ਵੀ ਓਨਲੀ ਸੀ ਮਾਇਆ, ਵੀ ਓਨਲੀ ਕਾਊਂਟ, ਵੀ ਓਨਲੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਟ, ਵੀ ਓਨਲੀ ਸੀ ਡਿਫਰੈਂਸਸ, ਬਟ ਇਨ ਐਕਚੁਅਲ ਟਰਮ ਇਜ਼ ਆਲ ਗੋਡ। ਸੋ ਗਿਆਨ ਕੀ ਹੈ? ਯੂ ਹੈਵ ਬੋਥ, but you know which is the truth one. The God is truth, all this is just a game. Now you know you are watching a movie, right? You know you are watching a movie, the movie is not affecting your life, right? The movie will finish, whether the hero dies, the villain dies, anything dies, it doesn't matter to you end of the day, right? It's just a movie. For a Gurmukh, the whole world is a movie. It doesn't affect them because they want to link to the source, which is God himself. On kanya gyan, that is gyan. ਬਿਪ ਏਕ, ਦੋ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫੜ ਲੈਣਾ। ਓਕੇ ਦੈਨ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾਲੇ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪੀ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਆਹਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮੋਤੀ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਨਾਮ ਨੇ, ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਖਾਂਦੇ। ਓਕੇ ਫਿਰ ਸਾਥ ਹੀ ਸੱਚ ਝੂਠ, ਸੱਚ ਕੀ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਝੂਠ ਕੀ ਆ ਪਰਪੰਚ ਮਾਇਆ। ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਝੂਠੀ ਆ ਇਹ ਸੱਚਾ। ਨਾ ਜਸਟ ਟੈਲ ਮੀ, ਜੇ ਅਗਰ ਆਈ ਗਿਵ ਯੂ ਅ ਚੋਇਸ ਟੂ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਚਿਕ ਪੀਪਲ, ਯੂ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਅਰਨ 10 ਮਿਲੀਅਨ ਫਰੋਮ ਦਿਸ ਡੀਲ।
but you're going to cheat a lot of people. Because of you, a lot of people are going to get in trouble. A lot of people are going to lose money, but you're going to get 10 million. The other side, you look into Gursikh way, bahut vadda paap hai. I'm going to take the kamanya of the hardship of other people and I'm going to just loot them. Is it the right thing to do? Now, you got choice here, 10 million or this. What do you think people will choose? 90% 10 million. What do I bother? Una de karma pe bhugtan. You're cheating them, you're looting them, but it's their karma. So this is where you need to make a decision whether the 10 million actually looks very nice, but it's cheap. And it becomes, it goes into your karma, you know. You have to repay for it. And people who you are cheating, maybe they've cheated you before, you know, in previous birth. That's why you're cheating them now. So the cycle will go on. This time you cheat them again. Okay, double say, never mind. Next time you come, I cheat you now. Sachita A hai. Je tusi sach nu pakad loge ta game muk gaya. The game ends. But if you never, games goes on. Okay, so gal hundi hai. Chalo. Now, you see, khatta ras, this is a very nice, jada Han Bhai Gurdas ne bahut sona itthe likhi hai. Kehnde khatt, ras, mith, mel kai. ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਕੋਈ ਬਣਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਖੱਟਾ ਰਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਿੱਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੇ ਆਰ ਸਿਕਸ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਟੇਸਟ ਟੂ ਯੋਰ ਟੇਸਟ ਬਟਸ ਟੇਸਟ ਬਟ ਆਪਣੇ ਸਿਕਸ ਰਸ ਨੂੰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਲ ਕੇ ਛੱਤੀ ਭੋਜਨ ਹੋਣ ਰਸਾਈ ਦੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਿਕਸ ਟਾਈਪ ਆਫ ਡਿਸ਼ਸ ਯੂ ਕੈਨ ਮੇਕ ਫਰੋਮ ਆਲ ਦ ਮਿਕਸਚਰਸ ਆਫ ਸਵੀਟ ਐਂਡ ਸਾਵਾ ਅਤੇ ਜੇਵਨ ਹਾਰ ਜੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੇਵਨ ਹਾਰ ਕੌਣ ਆ ਰਸੋਈ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਚੈਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਚਾਰ ਵਰਨ ਛੇ ਦਰਸ਼ਨ ਲੋਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਚਾਰ ਵਰਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤ੍ਰਿਪਤ ਭੁਗਤ ਕਰ ਹੋਏ ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਢਿੱਡ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੇ ਆਰ ਫੁਲਫਿਲ ਵਾਹ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਿਆ ਨਾ ਸੋ ਯੂ ਫੀਲ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਫਿਰ ਜਿਸ ਜਿਹਬਾ ਸਾਓ ਸਿਆਣੇ ਸੋਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੇਬ 'ਚ ਖਾਣਾ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਓ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਵੀਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਵਰੀ ਸਵੀਟ This is salty switch, sweet, this and this. Oh, sara jeev te na, sara information aa janda hai. Right? Thodi jeev jehdi hai na, eh ta ik microscope di plate hai. Uth ch rakh do sara kuch thonu dass dindi hai. Anu ehde ch kehda ras aa gaya, kehda katta, kehda vadda. You know, everything you will find, you know. And also it goes to your memory. Eh main khadda hoya si. Sometimes back I add this somewhere, somehow. Okay, so chalo. Eh sari gal de vich the last line, this is amazing. Karchi sauna sambhalai. ਖਾਣਾ ਬਣਾਇਆ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਸ ਲੈ ਲਿਆ ਬਟ ਵਨ ਥਿੰਗ ਡਿਡ ਨੋਟ ਬੈਨੀਫਿਟ ਐਟ ਆਲ ਕੜਛੀ ਉਹ ਕੜਛੀ ਨੇ ਖਾਣਾ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਕੜਛੀ ਉਹ ਭਾਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਹੈ ਬਟ ਕੜਛੀ ਡੋਨੋ ਦ ਟੇਸਟ ਸੀ ਹਾਊ ਨਾਈਸ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਛੱਤੀ ਵਿੰਜਨ ਵਿੱਚ ਸੰਜੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰੀ 36 ਵਾਰ ਖਾਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵਿਚਾਰੀ ਪਰ ਇੱਕ ਦਾ ਵੀ ਰਸ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਟ ਹੈਪਨਸ ਓਕੇ ਨਾਓ Come to the next one. Ah, example bhi bada sona hai. Ratti ratak naar lai, ratna andar haar proi. Eh na, tusi photo dekhde ho, ratti da. Inu ratti kehnde hai. Ik na tarah da fruit hai. Eh fruit jada inu ratti kehnde hai. Ratti na jede shabd aunde ya gurbani ch ratti. Inu vars ratti. Inu dry karke na fruit no. Eh banda, eh da weight jada hunda hai na. About 1.5 gram to 2 grams banda hai. So normally people what they will do is when they weigh gold, diamonds, jehde hunde na gold nu jadon karde aa to get the exact weight they use this one. Because this ratti will be 1.5 to 2 grams. Eh anni exact aa. So kehnde eh lal rang di hundi aa. Now you just imagine if I am going to make a necklace, main kise nu dhokha karna, main ik diamond paata, ik ratti paati. Now see the red color is very nice, right? Jehde rubies hunde oh vi red hunde ne, main eh vi naal paai jaama. What will happen after 1 month you buy the necklace from me, you're going to come and kill me. Kehnde tu ik diamond paata, ik kaala ja vich ki paata, oh suk jana hai na, after some time oda lal rang ta nahi rehna. So you will be cheated. So in the same way, jadon koi paida banda sangat vich aa jave na, not for long people will recognize him. Kyon? Kehnde saa sangat gur shabd sun gur upadesh avesh na hoi, kyunki ohne guru da upadesh dharan nahi karna, kapat sneh na dargah toi. Now your intelligence will never take you anywhere. Because you can cheat the world, but you can't cheat the God. You can't cheat yourself. You know you are cheating. See, sometimes people say, how would God know? Parmatma nu kivein pata main cheating kar rahe hain? Thonu ta pata na.
एंड थोड़े अंदर कौन बैठा? Who is telling you this? That's God. How you know yourself? That much God knows you, even more than that maybe. Okay. चलो, हुन आगे जी, this Sakhi is very very nice. Okay हाँ, मूला खत्री. कहने गुरु नानक साहब जी ना पाई बाला पाई मर्दाना, they came from सुमेर पर्वत तो आए, एक टाउन आया सियालकोट. सो सियालकोट जिहड़ा सी महाराज ओ तां दूजा सी जदों आए सी दोबारा गए, पहली बारी जो सियालकोट गए. ओके महाराज जी एक दरख्त दे थले बह गए, भाई मरदाना जी बैठे उत्थे, भाई मरदाना आले दुआले देखदे, सियालकोट टाउन वॉज वेरी नियर. भाई मरदाना बड़ा बेचारा डिप्रैस जहा होके ना गुरु नानक जी नूं कहिंदा ना, महाराज तुसीं शहर क्यों नहीं जाते? वाई यू लाइक टू सीट इन द वाइल्डनेस? इत्थे उजाड़ च बह के तुसीं की करते? शहर च बह जा करो, जाके तो बैठना ही आ, की फर्क पैंदा? महाराज कहिंदे नहीं भाई, मैनू यही थान ठीक लगता है, शहरों में तो पंगे ही पैंदे ने, उत्थे तो लोग भज्जे फिरदे ने, मायाधारी ने, एक दूजे को कुटदे मारदे ने, एक दूजे को धोखा करदे ने. कहिंदा ओ गल्लां उत्थे होंदियां, इस करके मैं नहीं जांदा, मैनू इत्थे ठीक आ. भाई मरदाना कहिंदा भाई मैनू तो भुख लगी आ, हुण आई वांट टू ईट समथिंग. सो महाराज ने उस वेले पता की कीता, एक गोल्ड कॉइन कढ़ी. महाराज ने गोल्ड कॉइन भाई मरदाने के हथ विच फड़ाई, कहिंदे मरदानिया ये शहर जा, जाके सारिया दुकाना चो ना बाय फॉर मी वन थिंग. कहिंदे तू की मुल लेना है? बाय फॉर मी अ ट्रूथ एंड अ फॉल्स. एक सच ते एक झूठ मुल लेके आए. जस्ट गो एंड बाय ट्रूथ एंड फॉल्स, जरा है झूठ वो मुल लेके आ. भाई मरदाना चलिया गया, जाके दुकान पर पुजा है, कहिंदे भाई की लेना है? हलवाई की दुकान आ, मठियाइया पईया ने. कहिंदे थोड़ा मैं सच ते झूठ दे दो. वो सारे सच ते झूठ कितने बेचते हैं? कहिंदे जलेबियां लैनिया लै, नहीं तो तुरदा बन. दो होर दुकान पर गया साग भाजी वाली, कहिंदे साग भाजियां है साडे कोल, सच झूठ है नहीं गा साडे कोल. सो सारा शहर घूम लिया, अखीर एक दुकान पर गया जिथे मूला खत्री बैठा से. मूला खत्री कहिंदा सच झूठ लेना है? ठीक है. उन्हें एक पेपर चक्या, कहिंदा जीना झूठ मरना सच. गोल्ड कॉइन लैके रख लिया. कहिंदा ला भाई पेपर लै लै जा. वो भाई मरदाना पेपर लैके गुरु नानक देव जी को आया. महाराज ने पेपर पढ़िया, कहिंदे वाह बंदा तो बड़ा सियाणा लगता है, पर कहिंदे पता नहीं लिखण च ये सियाणा जां असली सियाणा है. तो भाई मरदाने कहिंदे उन्हूं सद के लिया, जदों दुकान मुक गई ना शाम नूं जो बंद करती तू उन्हूं सद के लिया. शामा होई मूला खत्री आया, महाराज नूं बैठिया मत्था टेकिया के. उन्हें महाराज ने पूछया, भाई आ तू सच्ची मनदा गल कि उही लिखे दिता तू? कहिंदा महाराज मैं तो गोल्ड कॉइन देखिया सी, उहदे लालच च मैं लिख दिता, उदों ही मैनूं ज्ञान आ गया, मैं लिख दिता पर मैं मनदा तां नहीं आ. महाराज कहिंदे फिर की फायदा होया? तो कहिंदा महाराज फिर कृपा कर दिओ, मेक मी रियलाइज एनलाइटन मी. महाराज कहिंदे चल साडे नाल चल, वी विल टेक यू अलोंग. उत्थों बैठे नूं महाराज चक्के लै गए उहनूं नाल. सो ही फॉलोड ऑन महाराज टू काबुल टू फ्यू अदर प्लेसिस, महाराज दे नाल गया. एक दिन ना मूला खत्री बैठा सवेरे, गुरु नानक साहब जी कहिंदे ना, कहिंदे मुलिया तेरे घर दे विच ना तेरे कोई सरबंधी ने जाके तेरी वाइफ नूं कहा तू मर गया, वह हुण सती होने वास्ते तैयार हो रही है, शी इज़ गोइंग टू बर्न हरसेल्फ ना. कहिंदे मूला खत्री तू बचा उपचार दे. उदों मोह जाग पिया, ओए मेरी वाइफ मेरी वाइफ मेरी वाइफ. देखो एक गल तो चंगी ना, बेचारे नूं वाइफ ना प्यार तो सी ना. जे अजकल का कोई बंदा होंदा कहिंदा डिले इज ऑलवेज अ ब्लेसिंग. बेचारा इन प्यार बेचारा तड़फन लग गया, कहना वो मेरी वाइफ मेरी वाइफ मेरी वाइफ. महाराज कहते मैं किमें जाऊँगा हूँ, वो तो सती उन्होंने तैयार है, सो फास्ट मैं किमें जाऊँगा, तो हंड्रड्स ऑफ किलोमीटर्स अवे आ. महाराज कहते मुलिया जाना है? और कहना जाना. कहते अखा बंद कर सत करतार कह. उठा के उन्हें सत करतार क्या, घर पहुँच गया जाके इमीडिएटली. अखा खोलियां, वाइफ नू जाके रोकिया, सारे वो भी हैरान हो गए, पता नहीं कितों प्रगट हो गया है, यू नो. सो एवरीथिंग वेंट ओके आफ्टर दैट. वो घर रहन लग गया, बट नाउ द वाइफ जिथे भी मूला खतरी जाता ना, जिम्मे GPS ट्रैकर लाई दा ना, उम्मीद ट्रैकर लाया हुआ भी कितने फिर ना भज जाए ये. सो की होया जी, वो नाल नाल रहिंदी आ, दुकान ते भी जाती है नौ दैव. हुण महाराज सुमेर पर्बत तो वापस आए, भाई बाले ते परदाने नू कहिंदे ना गुरु नानक देव जी, कहिंदे साडा इत्थे मित्र रहिंदा एक दुनियावी मित्र आ साडा मूला, कहिंदे नू मिल के चलिए. महाराज ना सियालकोट आ एंड महाराज वो घर के सामने चले गए मूला खत्री दे. महाराज ने बुआ खड़काया, एक बार खड़काया, वो घरवाली ने ना गली विच देख लिया, कहिंदे ये तो उही साध आ गया जिहड़ा मेरे आदमी नू अगे लैके गया सीगा, फिर ना कितने लै जाए. उन्हें डर पै गया. महाराज ने एक बार बुआ खड़काया, दो बार खड़काया, तीन बार खड़काया, उन्हें नहीं खोलिया. फिर महाराज ने मुलिया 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 तीन बार आवाजा मारिया, वो घरवाली आके वो घर पता की मूला घर बैठा से बेचारा. मुले नू कहिंदी
ਇਹ ਸਾਧ ਆ ਗਿਆ ਇਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਮੁਨੋ ਤੇ ਕੋਈ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਖਾ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਭਾਲਦਾ ਫਰੀ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਨਾ ਮੂਲਾ ਵੀ ਮੰਨ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਅਗਿਆਨਤਾ ਨਾ ਕਿੰਨੀ ਸੰਗਤ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਮਾਰ ਪੈਂਦੀ ਆ ਨਾ ਮਾਰ ਪੈ ਗਈ ਵਿਚਾਰੇ ਦੇ ਇਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕ ਜਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਨਾ ਲਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਕਾਓ ਸ਼ੇਠ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਕਾਊ ਡੰਗ ਪਈ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਗੋਹਾ ਪਿਆ ਸੀ ਸੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਸੁਕਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਪਾਥੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਕਾਫੀ ਇਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਤਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਉਣਗੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਬਿਠਾਤਾ ਉੱਥੇ ਮੂਲਾ ਵੀ ਬਹਿ ਗਿਆ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕ ਕੇ ਬੈਠਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਬੂਹਾ ਖੋਲਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਮੂਲਾ ਕਿੱਥੇ ਆ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਭ ਕੁਝ ਜਾਣਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੱਲਾ ਕਿਤੇ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜੀ ਝੂਠ ਬੋਲੀ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆਣਾ ਦੋਸਤੀ ਕੂੜੈ ਕੂੜੀ ਪਾਈ ਮਰਨਾ ਜਾਪੇ ਮੁੱਲਿਆ ਆਵੇ ਕਿਤੇ ਥਾਏ ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਆ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੱਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਕਿੱਥੇ ਖੜੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਤੂੰ ਡਰਦਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਕਿੱਥੇ ਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਆ ਹਜੇ ਨਾ ਮੁੱਲੇ ਨੂੰ ਸੱਪ ਨੇ ਡੰਕ ਮਾਰਿਆ ਮੁੱਲਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਫੀਲ ਗਿਲਟ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲੀ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਉਹਦੀ ਬਾਡੀ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬੈਠੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਬਾਡੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡਾ ਸੇਵਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਕਰ ਦਿਓ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਮੂਲੇ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਜਿਉਂਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਾਊਂਟਰਡ ਹਿਸ ਨੈਕਸਟ ਰੀ ਇਨਕਾਰਨੇਸ਼ਨ ਸਨ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗਧੇ ਦੀ ਜੂਨ 'ਚ ਪਊਗਾ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਜੂਨ 'ਚ ਪਊਗਾ ਬਿੱਲੇ ਦੀ ਜੂਨ 'ਚ ਪਊਗਾ ਇਹਦੀ ਜੂਨ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਗਿਣ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦ ਅਖੀਰ ਵਨ ਵਾਸ ਰੈਬਿਟ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਰੈਬਿਟ ਦੀ ਜੂਨ 'ਚ ਪਊਗਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਇਹਨੇ ਬੇਮੁੱਖ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਟ ਅਖੀਰਲੀ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਸਵੇਂ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨ ਮਾਈ 10th ਬਰਥ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਰੂਪ 'ਚ ਜੋ ਮੈਂ ਆਵਾਂਗਾ ਇਹਦੀ ਗਤੀ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਕਰਾਂਗਾ ਆਈ ਵਿਲ ਲਿਬਰੇਟ ਹਿਮ ਦੈਨ ਨੋਟ ਨਾਓ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੂਲਾ ਜੰਮਦਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਨੰਦੇੜ ਗਏ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ 14 months ਉੱਥੇ ਰਹੇ ਆ ਨੰਦੇੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗਏ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਣ ਵਾਲਾ ਨਾ ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਵਾਈ ਮਹਾਰਾਜ ਗੋ ਫੋਰ ਸ਼ਿਕਾਰ ਇਫ ਮਹਾਰਾਜ ਡਜ਼ਨਟ ਈਟ ਮੀਟ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਿਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਇੱਕ ਰੈਬਿਟ ਆਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਬਾਜ ਛੱਡਤਾ ਨਾ ਉਹ ਫੈਲਕਨ ਨਾ ਉਹ ਫੈਲਕਨ ਛੱਡਤੀ ਫੈਲਕਨ ਭੱਜੀ ਰੈਬਿਟ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹਨੂੰ ਫੜਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਲੁਕਦਾ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਇੱਕ ਖੁੱਡ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ ਜਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣਾ ਤੀਰ ਕੱਢਿਆ ਸਿੱਖ ਕੋਲੇ ਖੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਰੈਬਿਟ ਆ ਕਮਾਉਣ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਾਰਨਾ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਇਹਨੂੰ ਵਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਧਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਚੱਕ ਕੇ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਉਹਦੇ ਸਿੱਧਾ ਵੱਜਿਆ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਮੂਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਪੀਪਲ ਕੈਨ ਸੀ ਨੋ ਦਾ ਰੋ ਦਾ ਸੋਲ ਕੇਮ ਆਊਟ ਉਹ ਮੂਲੇ ਦੀ ਨਿਕਲੀ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹੁ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਲਿਬਰੇਟਡ ਹਿਮ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅੱਜ ਸ਼ਿਕਾਰ ਘਾਟ ਵੈਨ ਐਵਰ ਯੂ ਗੋ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਘਾਟ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੈਟਸ ਐਗਜੈਕਟ ਐਗਜੈਕਟ ਪਲੇਸ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਰੈਬਿਟ ਦਾ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਇਟਸ ਨੋਟ ਈਜ਼ੀ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬਚਾ ਲੈਣ ਤਾਂ ਬਚਾ ਲੈਣ ਯੂ ਨੋ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਗਾਰੰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੋ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆ ਗਏ ਕੰਕਲੂਜਨ 'ਤੇ ਸਾਹ ਸੰਗਤ ਇਸ ਅ ਕੰਪਲਸਰੀ ਅੰਗ ਆ ਆਪਣਾ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਤੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਫੈਕਟ ਹੋਣਾ ਹੈ ਯੂ ਮਸਟ ਹੈਵ ਦਾ ਫੇਥ ਕਿਉਂਕਿ ਫੇਥ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਚੱਲਣਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਫੇਥ ਰੱਖੋ ਗੁਰੂ 'ਤੇ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਤਰੀਕੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕਿਉਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਯੂ ਕੈਨ ਈਵਨ ਰਾਈਟ ਬੁੱਕਸ ਯੂ ਕੈਨ ਰਾਈਟ ਯੂ ਕੈਨ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਸਮ ਸਕ੍ਰਿਪਟਸ ਇਨਟੂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇ ਯੂ ਨੋ ਦੈਨ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਇਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈ ਵੈਨ ਯੂ ਗੋ ਟੂ ਸੰਗਤ ਦੈਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਓਨਲੀ ਵਨ ਥਿੰਗ ਯੂ ਆਸਕ ਫੋਰ ਇਜ਼ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਪੈ ਜਾ ਸੀਆਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੱਲ ਹਜੇ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇਖਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨਾ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੁਕਤੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਨਜ਼ਰ 'ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਭਰੋਸੇ 'ਤੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਧੋਖਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪੁੱਠੇ ਸਿੱਧੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹੁੰਦਾ
जिन्ना किसी नूं सेवा दा फल मिलता है ना, जे कोई आके बुरा करता है ना, उहदा ट्रबल ट्रिपल उहनां नूं मिलता। फिर दे विल हैड इट, गुरु महाराज नहीं बख्शदे। जां कोई संगत च आके कोई धोखा करता है, चोरियां करता है, डाके मारदा है, संगत नूं गुमराह करता है, महाराज उहनूं बख्शदे नहीं। फिर उहनूं उह जिहड़ा महाराज तों मारिया जावे बंदा ना, ही कैन नॉट सर्वाइव। सो संगत जिहड़ी है वैरी इंपोर्टेंट है। संगत करके ही अपनी जरा हन अपनी प्रोग्रेस होनी है इन आवर स्पिरिचुअल लाइफ। एंड रिमेंबर, स्पिरिचुअल लाइफ इज नेवर डिफरेंट फ्रॉम योर वर्ल्डली लाइफ। इफ यू आर हैप्पी इन योर सेल्फ, देन वट एवर यू डू इन लाइफ विल बी वेरी गुड, विल बी फ्रूटफुल, बिकॉज यू विल बी फ्री ऑफ योर रिग्रेट्स, यू विल बी फ्री ऑफ ऑल द अदर थ्रेट्स दैट यू हैव इन योर लाइफ, यू विल बी अ फ्री पर्सन। देखो ज्यों जूना है ना, महाराज के भरोसे ते ज्यों हो, किसी तो नहीं डर। दैट्स हाउ लाइफ शुड बी। And the most jehdi threat apan nu hundi hai na, that our life will go, no, don't worry about it, life will go sooner or later. This body you can't keep it forever, so why you worry about this? You must worry what you do with this body. That should be what you be thinking, man. Why you want to keep your body for ki kanne nu rakhni hai? There's a lot of people jehde ne oh body da khayal rakhde ne, par eh nahi sochde main body da karna ki hai. Purane buzurg keh dende ne shareer da char pauna hai, oh char nahi paina. This is how it is. See, your value is your qualities, your virtues that people are going to remember you. They age jija milniyan sangat vich. So inna kuch kehndeya hoya, bhulan chukhan di maafi. Waheguru ji ka khalsa, waheguru ji ki fateh.